حدیث جبریل مشکات شریف کتاب الایمان کی پہلی روایت ہے، جبریل امین نے کہا اخبرنی عن الاحسان، حضور بتائیں احسان کیا ہے؟ جبریل امین کو نبی نے جواب دیا ان تعبد اللہ کانا کا تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، عبادت یوں کر تو خدا کو دیکھتا ہے، اگر یوں نہ کرے عبادت یوں کرنا خدا تجھے دیکھتا ہے۔ شیخ الحدیث مولانا سرور دامت برکاتم اشرفیہ علیہ بخاری کی شرح میں لکھتے ہیں عبادت یوں کر تو خدا کو دیکھتا ہے، یہ عبادت نبی کی ہے، خدا نبی کو دیکھے، نبی خدا کو دیکھے، اور تیری عبادت یوں نہیں ہے تو خدا کو دیکھ، تیری یوں خدا تجھے دیکھے، یہ عالم غیبوبت والی ہے۔ تو نبی کی عبادت مشاہدہ والی، امتی کی عبادت غیبوبت والی، غیبوبت والا بھول جائے تو ڈانٹ نہیں ہے اور مشاہدے والا ڈھونڈ جائے، اگر بھول جائے تو پھر ڈانٹ پڑا کرتی ہے۔ ذرا نقطے پہ توجہ رکھنا، بات تو آگے آنی ہے، میں صرف نقطہ درمیان میں بات چل پڑی تو بات دینے لگا۔ جب ہم دیوبند والے کہتے ہیں نبی قبر میں زندہ ہے تو بندہ پوچھتے دلیل کیا ہے، میں کہتا ہوں قرآن نے نہیں کہا لا تقولون من یقتل فی سبیل اللہ اموات، خدا نے کہا شہید زندہ ہے، کہتے ہیں دلیل کیسے بنی ہے؟ حکیم الامت تھانوی کی دلیل دیکھنا، فرماتے ہیں شہید کو دیکھو یہ مقتول فی سبیل اللہ ہے، اور نبی کو دیکھو یہ مقتول فی اللہ ہے، اگر مقتول فی سبیل اللہ زندہ تو مقتول فی اللہ بڑھ کے زندہ ہے۔ مقتول فی اللہ کا معنی کیا؟ جو خدا کے راستے کو دیکھے اور پھر جان دے اسے مقتول فی سبیل اللہ کسے کہتے ہیں، اور جو خدا کو دیکھے اور پھر جان دے یہ مقتول فی اللہ ہے۔ نبی خدا کو دیکھ کے جان دیتا ہے، مقتول فی اللہ ہے۔ شہید راہ خدا کو دیکھ کے جان دیتا ہے، یہ مقتول فی سبیل اللہ ہے۔ راہ خدا کو دیکھ کے قتل ہونے والا وہ زندہ ہے، تو خدا کو دیکھ کے جان دینے والا بڑھ کے زندہ۔ بارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين۔ نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے۔ نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دے کے، نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے، خدا سے جو بھی مانگیں ضرور ملتا ہے۔ نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں، میں کہتے ہیں شراب کو، نام شرابی ہیں نہ شراب کی باتیں کرتے ہیں۔ نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں، نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں، ہم اہل دل ہیں اور مدینے کی بات کرتے ہیں۔ نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں، ہم اہل دل ہیں اور مدینے کی بات کرتے ہیں۔ وہ مردہ دل ہیں جو قائل نہیں حیات النبی کے، وہ مردہ دل ہیں جو قائل نہیں حیات النبی کے، ہم زندہ دل ہیں اور جینے کی بات کرتے ہیں۔ معزز علماء کرام، میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں، مسلک اہل و سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور نوجوان دوستوں اور بھائیوں، ہمارے آج کے جلسے کا عنوان جو مجھے دیا گیا ہے وہ عنوان ہے صراط مستقیم۔ اگر صراط مستقیم سمجھ آئے تو مسلک اہل و سنت والجماعت سمجھ آتا ہے، اگر صراط مستقیم سمجھ آئے تو پھر دائیں اور بائیں کے باطل نظریات سے بچنا آسان ہوتا ہے، اور جب تک انسان اپنے مسلک اور اپنے مذہب کو نہ سمجھے تو پھر باطل سے بچنا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے۔ میں نے آج کی نشست میں آپ سے گفتگو صراط مستقیم کے عنوان پر کرنی ہے۔ صراط مستقیم کے عنوان پر بنیادی طور پہ تین چیزیں سمجھنے کی ہیں۔ نمبر ایک، صراط مستقیم کیا ہے؟ نمبر دو، صراط مستقیم کی علامات کیا ہیں؟ اور نمبر تین، صراط مستقیم پر چلیں تو اللہ کیا دیتے ہیں؟ یہ تین بنیادی باتیں ہیں، اور میں نے ان تین باتوں کو دلائل کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے۔ اس لیے میں اکثر اپنے احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ جب بھی مجھ سے وقت لیں تو کوشش کریں کہ مغرب کی نماز کے بعد بیان ہو، عشاء تھوڑی سی مؤخر ہو، میں کھل کر ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹے بات کروں، اور اس عنوان پر جو آپ کے اشکالات ہوں آپ اس کی پرچیاں اور چٹیں لکھیں، میں اس کے جوابات دوں، تاکہ تین گھنٹے میں جلسہ مکمل ہو جائے۔ بھائی جہانگیر نے مجھ سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا جی ہماری مجبوری ہے کہ ہم کچھ شعراء کو بلا کر ساتھ ان کو نعتیں بھی سنانا چاہتے ہیں،
मैंने कहा फिर मुझ पर एहसान ये करें कि ईशा के बाद पहला बयान मुझे दे दें, मैं जागते मजमे को जीता अकीदा समझा दूं और उसके बाद ये जाने तो इनकी महफिल जाने, आप जब तक चाहें अपनी मजलिस को जारी रखें, मुझे मौके पर जीते जागते मजमे को बात समझाने दें। अल्लाह इनको खुश रखे, इनने मेरी गुजारिश पे कबूल फरमाया है तो मुझे इसमें सहूलत रहती है, मुझे भी सहूलत और सामीन को भी सहूलत। तो मैंने आपकी खिदमत में जो उन्वान पेश करना है उसका नाम क्या है? सिरात मुस्तकीम। देखिए मुश्किल नहीं है, सिरात मुस्तकीम में तीन बातें, नंबर एक सिरात मुस्तकीम का मतलब क्या है, नंबर दो सिरात मुस्तकीम की अलामत और निशानियां क्या हैं, नंबर तीन सिरात मुस्तकीम पर चलें तो अल्लाह क्या इनाम देते हैं। नंबर एक सिरात मुस्तकीम किसे कहते हैं, आप तसलसल से मेरे दलाइल समात फरमाते रहें, नारे की जरूरत नहीं, खतीब नारे का मोहताज होता है, वकील को नारे की जरूरत नहीं होती, खतीब शोर पसंद करता है, वकील सन्नाटा चाहता है, उसने दलाइल देने हैं, दलाइल कम हो तो बंदा नारों में वक्त ज़ाया करा लेता है। मुझे आपके नारों की हाजत नहीं, मुझे आपकी दाद की ज़रूरत नहीं, मेरे आप दलाइल समझें और सुनें, सुनें और समझें, मुझे इससे बेहद खुशी होगी। नंबर एक सिरात मुस्तकीम का माना क्या है, आप तवज्जो रखेंगे तो बयान समझ आना, क्योंकि मैंने तसलसल से बात कहनी है, आप थोड़ी सी दाएं और बाएं तवज्जो करेंगे तो फिर मेरा उनवान आपको समझ नहीं आना। इसलिए अगर कोई साथी आए, मजमा आ जाए, काफिला आ जाए, लोग तशरीफ लाते रहें, आप तसलसल से मेरी बात को समात फरमाते रहना। नंबर एक सिरात मुस्तकीम किसे कहते हैं, हमारे यहाँ तीन लफ्ज उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, नंबर एक हद से गुजर जाना, नंबर दो हद से उतर जाना, नंबर तीन हद पे रहना। तवज्जो रखना, नंबर एक हद से गुजर जाना, नंबर दो हद से उतर जाना और नंबर तीन हद पे रहना। इसको अरबी जबान में कहते हैं, एक इफरात होता है, एक तफरीत है और एक एतदाल है। हमारी जबान में हद से गुजर जाना, हद से उतर जाना और हद पे रहना। अरबी में हद से गुजर जाए तो इफरात कहते हैं, हद से उतर जाए तफरीत कहते हैं और हद पर रहे तो एतदाल कहते हैं। मैं एक कदम ऊपर जाने लगा हूं और शरीयत में इसका मतलब क्या है, अगर कोई बंदा दीन में कमी करता है इसे इल्हाद कहते हैं, अगर दीन में इजाफा करता है इसे बिदअत कहते हैं, अगर कमी और इजाफा नहीं करता तो इसे सिरात मुस्तकीम कहते हैं। मैंने तीन लफ्ज लाया हूं, नंबर एक उर्दू आप हजरात की जुबान, नंबर दो अरबी अरब की जुबान, नंबर तीन शरीयत हमारे पैगंबर का दीन क्या कहता है। हद से उतर जाना, हद से गुजर जाना, हद से उतर जाना और हद पे रहना। नंबर दो इफरात तफरीत और एतदाल, नंबर तीन शरीयत में कमी को इलाहात कहते हैं, इजाफे को बिदत कहते हैं, कमी और इजाफा ना हो जू का तून दीन पेश करें तो इसे सिरात मुस्तकीम कहते हैं। देवबंद वाले हद से गुजरते भी नहीं, हद से उतरते भी नहीं, हद पे रहते हैं, इफरात भी नहीं करते, तफरीत भी नहीं करते, बल्कि एतदाल पे रहते हैं, दीन में कमी इल्हाद भी नहीं करते, दीन में इजाफा बिदत भी नहीं करते, असली दीन पे रहते हैं। इसलिए देवबंद वालों को सिरात मुस्तकीम वाले भी कहते हैं, मसलक अहल सुन्नत वल जमात वाले भी कहते हैं। हमने दीन में कमी भी नहीं करनी और दीन में इजाफा भी नहीं करना, अगर दीन में कमी करे तो कमी करने वाले को मुलहिद कहते हैं, अगर कोई बंदा दीन में इजाफा करे तो इजाफे करने वाले को मुब्तदे कहते हैं। दीन में कमी भी जुर्म है, दीन में इजाफा भी जुर्म है। तफसील मैं पेश करूंगा और फैसला मैं आपसे लूंगा, फिर आगे चलूंगा। नंबर एक कमी करना, नंबर दो इजाफा करना। वजाहत मैं कर देता हूं, राय आप दे देना कि बड़ा जुर्म कमी करना है या बड़ा जुर्म इजाफा करना है। मैं इसको मिसाल दूंगा तो फिर आपको बात समझ आएगी, मिसाल न दे तो बात समझ आती रही है। मैं इसको भी समझाने के लिए एक मिसाल देता हूं, किसको समझाने के लिए, मिसाल दो तो बात समझ आती है, मिसाल न दो तो बात समझ नहीं आती।
इस उसूल को समझाने के लिए भी मिसाल देता हूँ ताकि ये बात भी आपको समझ आए। जामे हैदरिया मीर खा जामे हैदरिया सिंध में खैरपुर मीरस में जलसा था, मेरा बयान था और सुबह जुमा वहाँ मरकजी जामे मस्जिद में था। मैंने जुमे की नमाज का जुमे में खुतबा दिया। जुमे की नमाज से फारिग हुए एक नौजवान आया और सिंधी जबान जानता था, सिंधी था, मुझसे उर्दू में पूछने लगा कि मौलाना एक बात बताए। मैंने कहा जी पूछे। कहते हैं तकलीद करना वाजिब है। मैंने कहा वाजिब। कहते हैं ना करें। मैंने कहा गुनाह होता है। कहते हैं फिर इमाम आजम अबू हनीफा जिनके आप मुकल्लद हैं वो किसकी तकलीद करते थे? मैंने कहा किसी की भी नहीं। कहते हैं फिर उनको गुनाह होता था? मैंने कहा उनको गुनाह भी नहीं होता था। कहता है जब तकलीद वाजिब न करे गुनाह है तो इमाम अबू हनीफा तकलीद न करे उनको गुनाह क्यों नहीं? मैंने कहा तवज्जो से बात समझना। मैं एक उसूल और देने लगा हूं। कभी सवाल का जवाब होता है और कभी सवाल पर सवाल सवाल का जवाब होता है। इस उसूल पर भी एक मिसाल देता हूँ ताकि मेरा उसूल आपके दिमाग में आए। एक नौजवान ने मुझे फोन किया और कहते जी मेरे पास चार गैर मुकल्लद खड़े हैं और वो कहते हैं कि हमें एक सवाल का जवाब दो। मैंने कहा क्या सवाल है? कहते हैं सवाल ये है कोई एक हदीस दिखा दो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफुल यदैन करने से मना किया हो। हम रफुल यदैन छोड़ देंगे, हनफी हो जाएंगे। मैंने कहा टेलीफोन उनको दे, स्पीकर ऑन कर दे और कहना सवाल वो करे और जवाब तू सुन। अब गैर मुकल्लद कहने लगा कि शेख साहब एक गल दसो। मैं कह जी पूछो। कोई एक हदीस दसो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफुल यदैन से मना किया हो, हम छोड़ देंगे और हनफी हो जाएंगे। मैंने कहा एक सवाल आप बताएं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफुल यदैन करने का हुक्म दिया हो हदीस तो दिखा दे, मैं अहले हदीस हो जाऊंगा। सवाल का जवाब नहीं, सवाल पर तवज्जो। सवाल का जवाब होता है, कभी सवाल पर सवाल सवाल का। मैंने कहा एक हदीस दिखा दे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया हो, मैं अहले हदीस हो जाऊंगा। फौरन पैंतरा बदल गया और बदल के कहने लगा अल्लाह के नबी ने हुक्म नहीं दिया, अल्लाह के नबी ने किया तो है। मैंने कहा अल्लाह के नबी ने मना नहीं किया, अल्लाह के नबी ने छोड़ा तो है। हुक्म की तू दिखा, मना की मैं दिखाता हूँ, करने की तू दिखा, तरक की मैं दिखाता। अब देखो मुश्किल बात तो नहीं है ना। मैं बात समझा रहा था, मैं उसूलों पर मिसालें देता हूँ ताकि उसूल समझ आए। मैंने कहा मुझे एक बात बता, ये बताओ कि किसी इंसान पे हर इंसान पे नबी का कलमा पढ़ना फर्ज है या नहीं? कहते हैं जी फर्ज है। मैंने कहा अच्छा ये बताएं रसूलुल्लाह सल्लम ने किसका कलमा पढ़ा है? कहते हैं किसी का नहीं। मैंने कहा जब हर किसी के कलमा पढ़ना फर्ज है तो नबी पाक ने क्यों नहीं पढ़ा? कहते हैं इसलिए नहीं पढ़ा कि खुद नबी थे, वो किसी का कलमा क्यों पढ़े? मैंने कहा दूसरा मसला बताओ, बाजमात नमाज जरूरी है? कहते हैं जरूरी है। मैंने कहा बाजमात न पढ़े? कहते गुनाह होता है। मैंने कहा बाजमात का माना क्या है? कहते चंद लोग इमाम के पीछे खड़े होकर नमाज पढ़े ये बाजमात है। मैंने कहा फिर तुम बाजमात पढ़ते हो, तुम्हारा इमाम बेजमात पढ़ता है, तुम तो इमाम के पीछे हो, तुम्हारा इमाम किसके पीछे है, उसको तो गुनाह होता है। कहते जी नहीं। मैंने कहा क्यों नहीं? कहते वो किसी के पीछे इसलिए नहीं कि वो खुद इमाम है। मैंने कहा फिर मसला हल हो गया कि जिस तरह अल्लाह के नबी इसलिए किसी नबी का कलमा नहीं पढ़ते कि खुद नबी है, जमात में इमाम किसी के पीछे क्यों नहीं, वो खुद इमाम है। इमाम अबू हनीफा तकलीद इसलिए नहीं करते कि खुद मुज्तहिद है। तो कभी सवाल का जवाब होता है और कभी सवाल पर सवाल सवाल का जवाब होता है। बात अच्छी तरह समझना। मैं मिसाल देने लगा हूं ताकि बात समझ आए। एक आपकी जगह एक कनाल जगह है जहां पे मस्जिद बनी है और साथ 20 फुट का रोड गुजरता है, 20 फुट का बाजार गुजरता है। बात तवज्जो से समझना। एक कनाल की मस्जिद और साथ 20 फुट का बाजार है। एक बंदा कहता है कि ये मस्जिद नहीं है ये बाजार है और ये 20 फुट ये भी बाजार है। दूसरा बंदा कहता है कि नहीं ये जो जगह ये भी मस्जिद है और ये 20 फुट का बाजार नहीं ये भी मस्जिद है। तो देखो एक ने कमी की है और एक ने इजाफा।
جس نے وجود مسجد کا انکار کیا اور اسے بازار کہا ہے یہ کمی کرتا ہے، اور جو بازار کو بھی مسجد کہتا ہے تو وہ اضافہ کرتا ہے، تو جس نے مسجد کو بازار کہہ دیا یہ الحاد والا ہے، اور جس نے بازار کو مسجد کہہ دیا یہ بدعت والا ہے۔ ایک کہتے نہیں ایک کنال مسجد اور 20 فٹ کا بازار، میں بازار کو بازار کہتا ہوں اسے مسجد نہیں مانتا، مسجد کو مسجد کہتا ہوں اسے بازار نہیں کہتا، یہ اعتدال والا ہے۔ اب مجھے آپ اپنی رائے ذرا دو، جس بندے نے مسجد کو بازار کہا جرم تو اس نے بھی کیا ہے، لیکن جس بندے نے مسجد کو مسجد مان کے ساتھ بازار کو بھی مسجد کہا جرم تو اس نے بھی کیا ہے، لیکن بڑا مجرم کون ہے بتاؤ بھائی؟ بڑا مجرم کون ہے، جس نے بازار کو مسجد کہا یا جس نے مسجد کو بازار کہا؟ اونچی آواز سے، جس نے بازار کو مسجد کہا یا جس نے مسجد کو بازار کہا؟ پتا یہ چلا کہ جو بندہ بازار کو مسجد کہتا ہے وہ دین میں اضافہ کرتا ہے، اور جو بندہ مسجد کو بازار کہتا ہے وہ دین میں کمی کرتا ہے۔ کمی کا نام الحاد ہے، اضافے کا نام بدعت ہے۔ الحاد بھی جرم ہے، بدعت بھی جرم ہے۔ ملحد مجرم نمبر 1 ہے، مبتدی مجرم نمبر 2 ہے، تو 1 کا نمبر 2 ہے، 1 کا نمبر 1 ہے، یہ ذہن میں تیرے ترتیب رہے گی نا تو پھر تجھے پتا چلے گا پہلے تعاقب کس کا کرنا چاہیے، پھر تعاقب کس کا کرنا چاہیے، پہلے عقیدہ کون سا بیان کرنا چاہیے اور پھر عقیدہ کون سا بیان کرنا چاہیے۔ اب میں کہتا ہوں کمی کرنا الحاد ہے، اضافے کرنا بدعت ہے۔ یہ بدعت عام ہے، کبھی کفر ہوتا ہے اور کبھی کفر سے نچلا درجہ ہے۔ میں کفر اسلام کی بات نہیں کرتا، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، کبھی کمی ہے اور کبھی اضافہ ہے۔ اگر کمی اضافہ نہ کرے یہ صراط مستقیم ہے۔ نمبر 1, 2, 3 میں کچھ عقیدے لاتا ہوں پھر کچھ مسائل لاؤں گا تاکہ مسئلہ صراط مستقیم کا کھلے۔ نمبر 1 مسئلہ وجود الہ کے بارے میں، اللہ کی ذات کے بارے میں۔ ایک طبقہ کہتا ہے کہ دنیا میں کوئی خدا نہیں ہے، اسے دہریہ کہتے ہیں، جیسے چائنا والا، جیسے برما والا، جیسے روس والا۔ اور ایک بندہ کہتے نہیں خدا تو ہے ایک نہیں مگر کئی ہیں، اسے ہندوستان والا، اسے مشرک کہتے ہیں۔ تو جو خدا کے وجود کا انکار کرے یہ کمی والا ہے، اور جو ساتھ کوئی خدا اور بھی مانے یہ اضافے والا ہے۔ ہم کمی بھی نہیں کرتے، اضافہ بھی نہیں کرتے، ہم خدا بھی مانتے ہیں اور ساتھ ایک مانتے ہیں۔ خدا اس لیے مانتے ہیں اگر ایک بھی نہ مانے تو دنیا کا نظام بنتا نہیں ہے، ایک کے ساتھ کئی اور مانے تو دنیا کا نظام چلتا نہیں ہے۔ تیرے یہاں مدرسہ موجود ہے، اگر مدرسے کی انتظامیہ نہ ہو تو نظام بنے گا نہیں۔ مدرس کون رکھے گا، تنخواہ کون دے گا، بلات کون دے گا؟ انتظامیہ کا معنی 100 بندہ نہیں، خواہ ایک بندہ کیوں نہ ہو، اگر انتظامیہ نہ ہو تو نظام بنتا نہیں ہے۔ اور اگر مدرسے کی انتظامیہ 2 ہو جائے تو پھر نظام چلتا نہیں ہے۔ ایک انتظامیہ مانتے ہیں نظام بنانے کے لیے، دوسرے کی نفی کرتے ہیں نظام چلانے کے لیے، تو پھر تو بات کو مان لے۔ ہم نے خدا کو مانا ہے نظام بنانے کے لیے، دوسرے کی نفی کی ہے نظام کو چلانے کے لیے۔ تو جس بندے نے ایک کو بھی نہیں مانا یہ الحاد والا کمی کرتا ہے، اور جس نے کئی خدا مانے یہ بدعت اضافے والا۔ ہم دیوبند والے اور مسلمان ایک خدا کو مانتے ہیں، دوسرے کی نفی کرتے ہیں، نہ کمی کرتے، نہ اضافہ کرتے، نہ الحاد کرتے، نہ بدعت کرتے، ہم اعتدال اور صراط مستقیم والے ہیں۔ آگے نمبر 2 عقیدہ، خدا موجود تو کہاں پہ ہے؟ ایک طبقہ میدان میں اترا، اس نے کہا جی خدا کی ذات موجود تو ہے لیکن اللہ عرش پر ہے، خدا ہر جگہ پہ نہیں ہے۔ ایک اور آ گیا، اس نے کہا خدا بھی ہر جگہ پر ہے، خدا کا نبی بھی ہر جگہ پر ہے۔ تو جس نے ہر جگہ پہ نہیں مانا اس نے خدا کو بھی نہیں مانا، یہ الحاد والا ہے، اور جس نے ہر جگہ پہ مانا اس نے نبی کو بھی مانا، یہ بدعات والا ہے۔ ہم دیوبند والے خدا کو ہر جگہ پہ مانتے ہیں، نبی کو مدینہ مانتے ہیں۔ خدا کو ہر جگہ نہ مانے یہ الحاد ہے، نبی کو ہر جگہ مانے تو یہ بدعت ہے، اور خدا کو ہر جگہ مان کے نبی کو مدینے میں مانے تو یہ صراط مستقیم ہے، یہ صراط مستقیم ہے۔ اب ذرا میرے دلائل پہ توجہ رکھنا، میں نے کئی عقائد تمہاری خدمت میں پیش کرنے ہیں۔ ہم نے خدا کو عرش پہ نہیں ہر جگہ پہ مانا ہے، اور نبی کو ہر جگہ پہ نہیں، ہم نے نبی کو مدینہ میں مانا ہے،
भाई तेरे दलाइल क्या है, खुदा को हर जगह पे क्यों मानता है। मैं कहता हूँ एक दलील नहीं कई दलाइल है, कुरान करीम में भी है, हदीस मुबारक में भी है और अकली दलाइल भी मौजूद है। हमने खुदा को हर जगह पे माना है। अगर तू दलाइल देखेगा कुरान करीम में मौजूद है, वलिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब फाइनमा तवल्लु फसम्मा वजहुल्ला, मशरिक भी खुदा का है मगरिब भी खुदा का है, तो जिधर मुंह करेगा वहां खुदा की जात मौजूद है। कुरान करीम में है मा यकूनु मिन नजवा सलासतन इल्ला हुवा राबिहुम वला खमसतन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन जालिका वला अक्सर, अगर तुम तीन तो चौथा खुदा है, अगर तुम पांच तो छठा खुदा है, अगर इससे कम या जायद हो खुदा तुम्हारे साथ है। दलील नंबर तीन कुरान करीम में है वाइदा सालक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मेरे मोहम्मद अगर मेरे बारे में पूछे खुदा कहाँ पर है, इन्हें कह दो खुदा तुम्हारे करीब रहता है। दलील नंबर चार कुरान करीम में है वनहनु अकरब अलैहि मिन हब्लिल वरीद, कि देखो खुदा तुम्हारी शारख से भी ज्यादा करीब है। दलील नंबर पांच कुरान करीम में है बहुवल्ला मा फिस समावात, अरे खुदा तो वो है जो जमीन में भी है और खुदा तो वो है जो आसमान में भी है, खुदा हर जगह पर मौजूद है। हमने खुदा को हर जगह पे माना। मैंने सिर्फ मिसाल के तौर पर पांच दलीलें कुरान से पेश की है। खुदा हर जगह मौजूद है, हदीस मुबारक में है सहाबा जिहाद में जा रहे थे ऊंची आवाज से जिक्र करने लगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम बैरे खुदा को तो नहीं पुकारते, तुम ऐसे खुदा को पुकारते हो तदौनहु समीउ करीबा, जो खुदा समी भी है और करीब भी है और वो तुम्हारे साथ मौजूद है। हदीस मुबारक मौजूद है तिर्मिजी में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम रस्सी को नीचे लटकाओ और गिरा दो, अगर सातवीं जमीन तक जाए अर्ज़ सुखला का तस्करा, अगर नीचे जाए लहाबता अल्लाह, वो भी खुदा के पास जाके गिरेगी, तो पता चला जैसे अर्श पे है ऐसे तहतो सरा में भी है, खुदा हर जगह मौजूद है। ये तो कुरान करीम में है, हदीस मुबारक में भी है। हमने कहा खुदा हर जगह पे है, अरे जगह पे वो होता है मखसूस जगह पे जो जिस्म वाला होता है, खुदा जो कि जिस्म वाला नहीं लिहाजा वो जगह से बिल्कुल पाक है और कायनात के जर्रे जर्रे में खुदा को वजूद के लिए जगह की जरूरत ही नहीं है। मैं बताइए रहा था हमने खुदा को हर जगह पे माना, दलील कुरान भी है, हमने खुदा को हर जगह पे माना, दलील हदीस भी है, हमने हर जगह पे माना, दलील अकली भी है। और एक बंदा कहते हैं नहीं नहीं खुदा तो सिर्फ अर्श पर है, तू कहेगा वो कौन है, उसे अहले हदीस कहते हैं, उसे गैर मुकल्लद कैसे है, उसे मुल्हिद बेदीन कहते हैं, उसे अंग्रेज का डाउट कहते हैं, जो तेरा दिल करे तू नाम दे लेना। मैंने वजाहत इसलिए की है तुम कहोगे पता नहीं कौन है, मौलाना गुम्मन किसकी बात करते हैं, नबी हर जगह पर है, ये कहने वाला कौन, इसे तू जानता है, मुझे नाम की जरूरत नहीं, जो तू नहीं जानता मैंने उसका नाम लिया है। वो कहता है खुदा हर जगह पे नहीं बल्कि खुदा अर्श पर है। मैंने कहा तेरे पास दलील क्या है, कहते सुमस्तवा अलल अर्श, खुदा मुस्तवी अलल अर्श है। मैंने कहा मुस्तवी का माना अर्श पे रहता है, ये माना किसने किया है, अरे मुस्तवी का माना गलबा अलल अर्श है, खुदा का अर्श पर भी गलबा है, कहते जमीन आसमान पर भी गलबा, फिर अर्श अर्श का खुदा ने तस्करा क्यों किया। मैंने कहा इसलिए किया है, एक बंदा कहता है वो जी मेरे पास मोटरसाइकिल है, दूसरे के पास स्कूटर भी है और कार भी है, वो मोटरसाइकिल का तस्करा नहीं करता, कहता है मेरे पास कार भी है, क्यों जिसके पास कार है मोटरसाइकिल क्या मुश्किल है, लेकिन मोटरसाइकिल हो तो कार मुश्किल है। अगर कहते खुदा का गलबा आसमानों पर है तो अर्श ना आता, लेकिन जब कह दिया अर्श पर भी है आसमान खुद ब खुद आए हैं, आसमान तो खुद बहुत आगे, इसलिए अर्श के गलबे की बात की है। तेरे पास कोई कुरान की मजबूत दलील तो नहीं है, जब दलील नहीं होती फिर ये ढकोसलेबाजी करता है, फिर ढकोसलेबाजियां ये करेगा क्या जी मेरे पास दलील मौजूद है। मैंने कहा तुम दलील दे दो, तुम खुदा को हर जगह पे मानते हो। मैंने कहा जी हर जगह पे माना, कहते अगर तुम खुदा को हर जगह पे मानो तो फिर मेरा सवाल ये है क्या खुदा बैतुल खला में भी है, अलयाज़ु बिल्ला। अगर आप कह दो बैतुल खला में है तेरी जबान जल जाए, ये तो अदबी है। अगर कह दे बैतुल खला में नहीं है वो फौरन कहेगा तुम तो कहते हर जगह पे है तो फिर बैतुल खला में नहीं, तेरा दावा तो टूट गया है ना। मैं इल्मी जवाबात लंबे नहीं देता, वो तेरी फार्म से बाला है, मैं जवाब को देता हूँ जो तू भी समझे, आगे टिका के जवाब दे। मुझे गैर मुकल्लद कहने लगा खुदा हर जगह मौजूद, मैंने कहा हर जगह मौजूद, कहते बैतुल खला में भी है। मैंने कहा एक सवाल मेरा भी है, कभी सवाल का जवाब होता है, कभी सवाल पर सवाल का जवाब होता है। मैंने कहा तुझे कुरान आता है, कहते जी बेहमदिल्ला मैं तो कुरान का हाफिज हूँ। मैंने कहा इसका माना ये है तेरे सीने में कुरान मौजूद है,
कहते जी नहीं नहीं। मैंने कहा मौजूद नहीं तो हाफिज कैसे है? कहते जी महफूज तो है लेकिन मौजूद तो नहीं है, कोई इसका वजूद तो है नहीं। मैंने कहा तुझसे बड़ा अहमक कौन होगा? कोई बंदा कहता है मेरे घर में गंदम मौजूद तो नहीं लेकिन महफूज है, मेरी जेब में पैसे मौजूद तो नहीं लेकिन महफूज है। मौजूद नहीं तो महफूज कैसे? अगर तीन सीने में कुरान मौजूद नहीं है तो महफूज कैसे है? कहते जी बात समझ आ गई, मेरे सीने में कुरान मौजूद भी है। मैंने कहा दूसरी बात बता, बैतुल खला में कुरान को लेकर जाना जायज है? कहते हैं नाजायज है। मैंने कहा तीसरी बात बता, जब तू बैतुल खला में जाता है सीना फाड़ के कुरान बाहर रख के फिर जाता है, तेरे सीने में कुरान मौजूद भी है, बैतुल खला में ले जाना जायज भी नहीं है, तो फिर कुरान किधर गया? फौरन कहने लगा मेरे सीने पे कुरान मौजूद है मगर जिस्म और वजूद से पाक है। मैंने कहा खुदा हर जगह मौजूद है मगर जिस्म और वजूद से पाक है, मगर जिस्म और वजूद से पाक है। जो दलील तेरी है वही दलील तो मेरी है। मैंने कहा और कोई दलील ले आ। मैं कहता हूँ खुदा हर जगह पर मौजूद है, तेरी दलील क्या है? जद्दा में मुझे गैर मुकल्लद कहने लगा, ये खुदा मौजूद है हलूल के साथ या इत्तेहाद के साथ? हलूल का माना क्या है? दो चीजें एक मिले, एक अपने वजूद को दूसरे में फना कर दे, जैसे तुम दूध में चीनी डालो तो दो चीजें एक हुई लेकिन चीनी का वजूद खत्म हो गया, वो दूध बनी है, इसे हलूल कहते हैं। और इत्तेहाद का माना गया दो चीजें इकट्ठी हो हर किसी का वजूद नजर आए, जैसे मेहमान को तुमने आमलेट पेश किया है उसमें अंडा भी है हरी मिर्च भी है, उसके अंदर तुमने प्याज भी डाले, उसके अंदर तुमने दो चार चीजें और भी डाली लेकिन अंडा भी नजर आता उसमें, प्याज भी नजर आता, टमाटर भी नजर आता है उसमें, ये प्याज भी नजर आते हैं, इसे आप क्या कहेंगे? ये अंडे के अंदर कई चीजों का इत्तेहाद है। मुझे कहते हैं खुदा हर जगह मौजूद, ये हलूल है या इत्तेहाद है? मैंने कहा हलूल भी नहीं इत्तेहाद भी नहीं। कहते हैं हर जगह मौजूद कैसे? मैंने कहा हलूल और इत्तेहाद तो सिफते जिस्म की है, खुदा तो जिस्म से पाक है, खुदा तो जिस्म से पाक है। मैंने कहा मैं और इल्मी बात करूंगा, तेरी समझ से बाला चली जानी है। इस पर मुस्तकिल मेरा एक किताबचा अल कवायद फिल अकायद के नाम पे अन करीब आ जाएगा, ये सारे दलाल इससे मजीद अकली दलाल इसमें मौजूद होंगे। मेरी बात तवज्जो समझना। मैंने कहा खुदा हर जगह मौजूद, इस पे तेरे पास कोई एतराज नहीं है? अगर एतराज है तो बता दे। अगर तू कहे खुदा अर्श पर है मैं एतराज करूंगा, तुझसे जवाब बनना नहीं है। कहा जी मसलन आप एतराज तो करें। मैंने कहा तो अपने एतराज कर ले उसके बाद मैं जवाब शुरू करूंगा। कहा जी मेरा एक एतराज और भी है बल्कि दलील भी है। मैंने कहा क्या दलील है? कहते अल्लाह हर जगह पर। मैंने कहा जी हाँ। कहते नहीं जी अर्श पर। मैंने कहा क्या दलील है? कहते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात कहाँ गए थे? मैंने कहा अर्श पे गए थे। कहते क्यों गए थे? मैंने कहा खुदा से बात करने के लिए। कहते जब अल्लाह हर जगह पर है तो नबी अर्श पे बात करने के लिए क्यों गए हैं? मक्का में बात कर लेते हैं ना। मैंने कहा तेरी दलील और दावे ने टूट जाना है। मुझे कहते जी वो कैसे? मैंने कहा कोई बंदा कहेगा खुदा को है तूर पर है, मैं पूछूंगा दलील क्या है? कहेगा मूसा अलैहिस्सलाम जब बात करते तो कहाँ जाते? मैंने कहा कोहे तूर पे। उसने कहा फिर जब कोहे तूर पे खुदा नहीं है तो मूसा अलैहिस्सलाम क्यों जाते हैं? तो फिर मान लो कोहे तूर पे रहते हैं, तेरी दलील तो टूट गई है। मैंने कहा तीसरा बंदा कहेगा कि नहीं नहीं जी खुदा तो जामिया कादरिया या दारुल हुदा या बकर की फला मस्जिद में रहते हैं। हम पूछेंगे तेरी दलील क्या है? कहते जब खुदा से बात करनी है तो बंदा नमाज पढ़ता है और जब नमाज पढ़नी तो मस्जिद में जाता है, जब खुदा मस्जिद में है ही नहीं तो बात किससे करता है? बता तू क्या जवाब देगा? मुंह तोड़ के बैठा है कि नहीं जवाब तो बनता नहीं है। मैंने कहा तेरे पास नहीं है, देवबंद के पास जवाब मौजूद है। हमने कहा खुदा हर जगह पे मौजूद है लेकिन किससे बात कहाँ करनी है? खुदा बंदे की हैसियत के मुताबिक जगह का इंतखाब करते हैं। अगर बंदा और मुझ और तुझ जैसा है इंतखाब मस्जिद का होता है, बंदा मूसा कलीम जैसा है इंतखाब तूर सीना का है, बंदा मोहम्मद हबीब जैसा है इंतखाब अर्शे मोहल्ला का। मैंने कहा ये तो नहीं खुदा हर जगह पे नहीं है, खुदा की जात हर जगह पे मौजूद है। कोई और सवाल है तो कर ले ताकि हमें बात समझ तो आए ना। कौन सा सवाल तेरे पास मौजूद है जिसका जवाब देवबंद वालों के पास नहीं? बखर के दोस्तों मैं एक बात कहता हूँ, तुमने देवबंद वालों को नहीं सुना, तुमने देवबंद के बारे में सुना है। देवबंद के बारे में सुनो तो जेन और बनता है और देवबंद वालों को सुनो तो फिर जेन और बनता है। लोगों ने देवबंदियत को सुना नहीं है, देवबंदियत के नाम पे बदनुमा ममातियत जैसे दाग को देखा है।
तो लोगों ने समझा शायद देवबंदियत का नजरिया ये है, मैं उसे देवबंदियत नहीं मानता, आल सुन्नत वल जमात भी नहीं मानता, मैं अगली बात कह रहा हूँ। मैंने कहा खुदा हर जगह मौजूद, अर्श पर मौजूद, सवाल कर तुरसे नहीं बनेगा, चल एक दो सवाल मैं भी करता हूँ, मेरा कर्ज है तेरे ऊपर, इसका कयामत तक जवाब दे दे। तो जी क्या इतराज है? मैंने कहा खुदा कहाँ पे है? कहते जी अर्श पर है। मैंने कहा फिर मेरा एक सवाल तो ये है, खुदा खालिक है, अर्श मखलूक है, खालिक अजल से है, मखलूक अजल से नहीं है, तो जब अगर तू कहता है खुदा अर्श पर है, तो जब अर्श नहीं था खुदा कहाँ था? जब अर्श नहीं था तो खुदा कहाँ था? जवाब दे। मैंने कहा चल मैं दूसरा एतराज तेरी अकल ठिकाने करने के लिए करता हूँ, मुझे बता। तूने कहा खुदा अर्श पर है, अगर तूने खुदा को अर्श पे माना है, इसका माना यह है खुदा अर्श पे रहता है, रहने वाले को मकीन कहते हैं, जिस जगह पे रहा जाए, तवज्जो रखना, जिस जगह पे रहा जाए उसे मकान कहते हैं। मैंने कहा ये ज़ाब्ता है, मकान हमेशा मकीन से बड़ा होता है, अगर मकान छोटा हो मकीन ठहर सकता ही नहीं है, और अगर मकीन बड़ा हो तो फिर मकान में आएगा कैसे? ये ज़ाब्ता है, मकान बड़ा होता है और रहने वाला मकीन छोटा होता है, अगर कमरा छोटा हो आप बड़े हो तो कमरे में रहेंगे कैसे? कमरा बड़ा होगा आप छोटे होंगे तभी तो कमरे में रहेंगे। तूने कहा खुदा अर्श पर है, तूने खुदा को मकीन माना, अर्श को मकान माना, मकान मकीन से बड़ा होता है, इसका माना अर्श खुदा से बड़ा है, तो अल्लाह अकबर का मतलब क्या होगा? अल्लाह अकबर का मतलब क्या होगा? मैंने सिर्फ दो अकली एतराज किए, इस पर तो कई एतराज मौजूद है, मैंने कई अकीदे छेड़ने हैं। मैं बता ये रहा था, एक ने कहा खुदा अर्श पे है, हर जगह पे नहीं है, और दूसरा कहते नहीं नबी भी हर जगह पर है। मैंने कहा तेरी दलील क्या है? पहले मेरी दलील सुन। मैं कहता हूँ नबी हर जगह पे नहीं है, कहते दलील क्या है? मैंने कहा मैं बड़ी मोटी सी बात कहता हूँ, तैयारी बस कर, इधर सुनो, कैसा बेवकूफ है, पहले मेरी बात अच्छी तरह सुन लो, उसके बाद चिट्ठे हैं जो तुम चाहो शौक पूरा करो, मैं शौक तुम्हारा पूरे बगैर उठता नहीं हूँ इंशाल्लाह, पहले मेरी अच्छी तरह बात सुन, तवज्जो रखें, बात समझ आ रही है आपको? आप सुने फिर लिखे चिट्ठे, फिर मैं देखता हूँ मैं दौड़ता हूँ तुम दौड़ते हो, बाद लोग जब मौजूद होते हूँ फिर नहीं बोलते, बाद में बोलते हैं जब था क्यों नहीं बोले, कहा जी हमने शर्म की है, तो मैंने कहा बाद में बेशर्म क्यों बने, जो मेहमान थे तो हमने हया की है, मैंने कहा बाद में बेहया क्यों बने, हया करनी है तो मेरे बाद भी करो, नहीं करनी तो मेरी मौजूदगी में ना करो, ताकि हम तरफ दिमाग तो सेट करके जाए ना, तो बात समझ आ रही है कि नहीं, तवज्जो रखना। मैंने कहा मेरी दलील तो बड़ी आसान है, बड़ी आम फाम दलील है कि नबी हर जगह पे नहीं, कहते जी क्या दलील है? मैंने कहा तो खुद कहता है नबी का मिलाद, मिलाद का माना पहले नहीं थे फिर आए, तो हर जगह पे कैसे हुए? तो कहते हजूर ताइफ में गए हैं, ताइफ में होते तो जाते कैसे? काजी नबी ने हिजरत की है, हर जगह पे थे तो मक्का से मदीना क्यों गए हैं? काजी नबी तो बद्र ओहद में गए, 27 गजवे हैं, जब नबी हर जगह पे है तो 27 जगह गए कैसे हैं? काजी नबी अर्श पे गए हैं, जब हर जगह पे हैं अर्श पे गए क्यों हैं? कोई मुश्किल दलील तो नहीं है ना? मैंने कहा मेरी मोटी सी दलील है, इस सारे दलाइल का खुलासा सिर्फ एक दलील है, जो हर जगह पे होता है वो आता और जाता नहीं, जो आता और जाता है वो हर जगह पे होता नहीं, सारे दलाल का खुलासा एक दलील, जो हर जगह पे होता है वो आता और जाता नहीं, जो आता और जाता है वो हर जगह पे होता नहीं। मैंने कहा मैंने तो दलील दे दी है, तू दलील दे। कहते नहीं मेरी दलील कुरान भी है, मेरी दलील हदीस भी है। मैंने कहा जरा कुरान पढ़े, कहते कुरान करीम में है वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीना, कि देखो खुदा ने नबी को पूरे तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा, मानते हो? मैंने कहा सरबचशम बिल्कुल मानता हूँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत है। मैंने कहा रहमत एक कायनात है, तेरी दलील कैसे? कहते जी मेरी दलील ये है अल्लाह के नबी को खुदा ने रहमत बनाया, रहमत हर जगह पे तो नबी हर जगह पे, दलील समझ आई? नबी रहमत, रहमत हर जगह पे तो नबी हर जगह पे, ये शक्ल राबे बनती है, ये तो नहीं समझे मैं मौलवियों की गल की थी, केड़ी शक्ल बनती है? शक्ल राबे सुगरा कुबरा, समझ आ रही? खाद्य औसत गिराओ मौजू महमूल मिलाओ नतीजा निकल जाएगा, शक्ल राबे यही होती है ना कि सुगरा का महमूल कुबरा का मौजू दोनों को गिराओ तो नतीजा निकल आएगा। मैं तलबा से इसलिए कहता हूँ कि मैंने किताबें पढ़ी हैं, सिर्फ हमें खतीब ना समझना, मैं इसलिए तलबा से कहता हूँ खिताबत करनी है तो इलम मजबूत करो फिर खिताबत करो, फिर देख लो बोलने का लुत्फ कैसे आता है। मेरी बात अच्छी तरह समझना, दलील समझ आई? हर बात का तो आवाम के लिए समझना जरूरी नहीं है ना, कुछ मौलवी की आपस में बातें की होती है,
मेरी बात तवज्जो समझो, क्या कहता है जी? नबी रहमत, और रहमत हर जगह पे। नबी कहा जी मेरी दलील, मैंने कहा तेरी दलील का जवाब भी कुरान में है, तेरी दलील का जवाब भी कुरान में। तूने एक आयत को पढ़ा है, दूसरी को छोड़ दिया है, दोनों आयतों को लेता तो नतीजा खुल जाता। कहता जी क्या मतलब? मैंने कहा मैं कुरान पढ़ने लगा। कुरान कहते हैं हुवल्लज़ी जअला शम्सा ज़ियाअ, हुवल्लज़ी जअला शम्सा, तवज्जो रखना, हुवल्लज़ी जअला शम्सा ज़ियाअ, अल्लाह वो जात है कि जिसने सूरज को जिया और रोशनी बनाया है। खुदा ने सूरज को रोशनी बनाया, रोशनी हर जगह पे, सूरज हर जगह पे। तू कह सूरज हर जगह पे है, सूरज को हाजिर नाजर मान लेना। कहते सूरज तो हर जगह पे नहीं है। मैंने कहा कहाँ पर है? कहते जी वो तो आसमान पर है, वो तो हर जगह पे नहीं। मैंने कहा मैं तेरी बात मानू या कुरान की बात मानू? तू कहते हर जगह पे नहीं, सूरज आसमान पर है, कुरान कहते हर जगह पे। कहते जी वो कैसे? मैंने कहा जैसे तूने कहा नबी हर जगह पे, नबी रहमत, रहमत हर जगह पे, तो नबी हर जगह पे। तेरी दलील को माने तो सूरज भी हर जगह पे। खुदा ने सूरज को रोशनी बनाया, सूरज रोशनी है, रोशनी हर जगह पे, तो सूरज हर जगह पे। कहते हैं नहीं नहीं, आयत का मतलब ये है कि सूरज आसमान पे, रोशनी हर जगह पे। मैंने कहा आयत का मतलब ये है नबी मदीना में, रहमत हर जगह पे, सूरज आसमान पे, रोशनी हर जगह पे, नबी मदीना में, फैज हर जगह पे। रहमत का माना फैज है। मैंने कहा हर जगह पे, कोई और दलील कुरान में है तो ले आ, हमें पता चले कि तेरे पास बड़े मजबूत दलील। कहा जी मेरे पास हदीस मौजूद है। मैंने कहा बिस्मिल्लाह हदीस पढ़िए। कह हदीस से मुबारक सही बुखारी की है। मैंने कहा हमारे ऊपर बुखारी का रोब न जाड़ना, हम इमाम अबू हनीफा के मुकल्लद हैं, जिनके शगिर्दों का शगिर्द बुखारी है। हम उस इमाम के मुकल्लद हैं जिसके शगिर्दों का शगिर्द बुखारी है। मैंने कहा हमारे ऊपर रोब न जाड़ना। कहा जी बुखारी में रवायत मौजूद है, जरा रवायत समझना। कहते सही बुखारी में है, फरिश्ता कब्र में आता है और कब्र में आके पूछता है मन रब्बुक, बता तेरा रब कौन है, मन नबीयुक, बता तेरा नबी कौन है, मा दीनुक, बता तेरा दीन क्या है। और ये बुखारी के लफ्ज यूं है, मन रब्बुक, तेरा रब कौन है, मा तकूलु फी हाज़र रजुल, इस शख्स के बारे में तू क्या कहता है। मैंने कहा तेरी दलील कैसे बनी है? कहते है, मेरी दलील यूं बनी है कि बंदा यहाँ बखर हुसैनाबाद में फौत हुआ, इसकी कब्र हुसैनाबाद, हुसैनाबाद ही है ना कब्र इसकी, हुसैनाबाद में है, ये दफन हुसैनाबाद में हुआ। तुम कहते हो कि नबी पाक सल्लम मदीना में है, अगर मदीना में होते, फरिश्ता कहते हैं मा तकूलु फी ज़ालिका रजुल, मैंने कहा क्यों? कहते इसलिए अगर कोई बंदा करीब हो, अरबी में हाजा कहते हैं, अगर कोई बंदा दूर हो, अरबी में ज़ालिका कहते हैं। हाजा का माना ये है और ज़ालिका का माना वो है। अगर कोई बंदा करीब हो तो फिर ये कहते हैं, अगर कोई बंदा दूर हो तो फिर वो कहते हैं। जिसे हम ये कहें अरबी में हाजा, जिसे हम वो कहें अरबी में ज़ालिका। अगर नबी पाक सल्लम मदीना में है, इस कब्र में नहीं है, तो फिर फरिश्ता यूं कहता मा तकूलु फी ज़ालिका रजुल, उनके बारे में तू क्या कहता है। फरिश्ता कहता है मा तकूलु फी हाज़र रजुल, इनके बारे में तू क्या कहता है। और सिर्फ बंदा हुसैनाबाद में तो दफन नहीं हुआ, हर सेकंड में दुनिया के कोने कोने में बंदा दफन हो रहा है। इसका मतलब यह कि हर सेकंड में फरिश्ता कब्र में जाके पूछता है मा तकूलु फी हाज़ा, मा तकूलु फी हाज़ा, मा तकूलु फी हाज़र रजुल। इसका माना यह है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर कब्र मुबारक में आते हैं तो हर कब्र में हुए ना। मैंने कहा नहीं नहीं, जो दलील तूने दी है इसको कुरान तोड़ देगा। मैंने कहा तूने बुखारी पेश की है, मैं कुरान पेश करता हूँ, मुझे बता बुखारी का मरतबा ज्यादा या कुरान का है। कहता जी कुरान का ज्यादा। मैंने कहा फिर दलील सुनना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम सितारों को पूजती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम चांद को पूजती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम कभी आसमान पे सूरज को खुदा मानती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को समझाने लगे, एक जुमला यूं समझाने के लिए तर्ज इख्तियार किया, आसमान पे सितारा आया। कुरान कहते फलम्मा जन्ना अलैहि लैलो रआ कौकबा, जब रात छा गई सितारा निकल आया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि तुम ये कहते हो ये सितारा रब है, तुम कहते हो सितारा खुदा है, ये यूं बात समझाई, तुम कहते हो सितारे खुदा है। फलम्मा अफला काल ला हिब्बुल आफिलीना, जब सुबह सितारा गुरूब हो गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी कौम तुम कहते हो सितारा रब है, तो वो तो डूब गया है, डूबने वाला खुदा तो कभी नहीं होता। दलील यूं बयान की है, लेकिन कुरान के लफ्जों पे तवज्जो रखना।
कुरान कहते हैं फलम्मा जन्ना अलैहि लैलो रा कौकबा, जब सूर रात छा गई है सितारा देख लिया, इब्राहिम फरमाने लगे हाजा रब्बी, ये खुदा है। क्या फरमाया? ये खुदा है। तो हाजा का माना क्या है? ये, तो ये करीब के लिए या दूर के लिए? तो सितारा तो करीब नहीं है, मदीना करीब है, सितारा दूर है। तेरे हुसैनाबाद से मदीना मुनव्वरा का सफर 3000 किलोमीटर से ज्यादा नहीं है, और सितारे का सफर तो करोड़ों किलोमीटर का है बगदाद से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाजा, ये खुदा है मेरा। तू कहता था अगर नबी दूर होते तो जालिका कहते, तो मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते ना जालिका रब्बी, वो मेरा खुदा है, तो जालिका नहीं फरमाया, हाजा फरमाया। इसका जवाब दे, तूने कहा था अगर करीब हो तो हाजा कहते हैं, सितारा दूर है, इब्राहिम ने हाजा क्यों नहीं फरमाया, जालिका क्यों कहा है? तो मुझे कहते फिर क्या ये कानून गलत है, क्या ये जब्ता गलत है? करीब वाले को हाजा कहते हैं और दूर वाले को जालिका कहते हैं। मैंने कहा नहीं नहीं, ये जब्ता भी ठीक है, करीब वाले को हाजा कहते हैं, दूर वाले को जालिका कहते हैं। कहते जब जब्ता ठीक है, इब्राहिम ने हाजा क्यों कहा है, फिर वो जालिका कह देते। मैंने कहा नहीं, जब्ता भी ठीक है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जुमला भी ठीक है, दोनों में फर्क बिल्कुल नहीं है। कहते फिर आप क्या कहना चाहते हैं? मैंने कहा जब्ता तो यही है, अगर करीब हो तो फिर ये कहते हैं और हाजा कहते है, अगर दूर हो तो फिर वो और जालिका कहते हैं। लेकिन एक जाब्ता और भी है जो तेरे इलम में नहीं, वो जाब्ता यूं है, अगर कोई देखा देखने वाला इधर हो और जिसको देखा वो दूर हो, हूं तो बहुत दूर लेकिन दरमियान में कोई हिजाब ना हो, दरमियान में कोई पर्दा ना हो, तो फिर वो नहीं, ये कहते हैं। इब्राहिम जमीन पर है, सितारा आसमान पर है, फासला करोड़ों किलोमीटर का है, लेकिन दरमियान में हिजाब नहीं था, तो जालिका नहीं हाजा कहा है। मैयत हुसैनाबाद में है, नबी दीना में है, दरमियान में पड़ता नहीं, तो फरिश्ता जालिका नहीं हाजा कहता है। मा तकूलु फी हाजा कहता है। मैंने कहा जनाब को एक ज़ाब्ता याद है, दूसरा याद नहीं है, देवबंद वालों को दोनों याद है। हम कुरान भी समझते हैं, बुखारी भी समझते हैं। मैंने कहा कोई और दलील हो पेश कर दो। अब तेरे पास कुरान भी नहीं है, तेरे पास हदीस भी नहीं है, तो एक ने ये कहा कि देखो जी अल्लाह आसमान पर है, दूसरा कहते नहीं नहीं नबी भी हर जगह पर है। तो जो खुदा को अर्श पे माने ये इल्हाद वाला है, जो नबी को हर जगह पे माने वो बिदत वाला है, और जो खुदा को अर्श पे मान के नबी को मदीना मुनव्वरा में माने ये सिरात मुस्तकीम वाला है। ये कौन है सिरात मुस्तकीम वाला? आप ईमानदारी से बताना तुम मुखालफतें किन की करते हो और मुखालफतें करनी किन की चाहिए? हमें पता ही नहीं, पहली जंग किन से दी उसको छोड़ दिया, जैसे दूसरी जंग दी उसे तूने पहल कर दी है। ये कम समझो तो सही, इसका नतीजा क्या निकला है मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा। नतीजा निकला क्या है कि जिसके खिलाफ जंग चाहिए थी तूने नहीं लड़ी, तेरा नौजवान फिसल गया है, और जिसके खिलाफ नंबर दो जंग थी वो तो तेरा नौजवान लेता ही नहीं है। मेरी बात अच्छी तरह समझना। चलिए मैं अगला अकीदा नंबर 4 पेश करने लगा। मैंने कहा भी आगे चलिए, अकीदा खुदा जिसको नबुव्वत देते हैं खुदा उसको गुनाहों से बचाते भी है, और जिसको खुदा गुनाहों से बचा ले उसे मासूम कहते हैं। देवबंद का नजरिया ये नहीं है नबी गुनाह से बचता है, देवबंद का नजरिया है खुदा नबी को गुनाहों से बचाता है। बचना और है, बचाना और है। जैसे बच्चा छोटा सर्दी और गर्मी से बचता नहीं है, बल्कि छोटे बच्चे को मां बचाती है। क्यों? अगर बच्चा दुनिया में खुद आता तो बचना इसके जिम्मे था, ये खुद नहीं आया, मां ने जना है, तो जिस मां ने जना उसने सर्दी और गर्मी से बचाना है। अगर नबी सर पे ताज नबुवत खुद पहनता तो बचना नबी के जिम्मे था, खुदा ने ताज नबुवत नबी को पहनाया है तो गुनाहों से नबी को बचाया है। अल्लाह ताज नबुवत पहनाते हैं तो नबी को गुनाहों से बचाते हैं। मासूम का माना यह नहीं है कि नबी गुनाह से बचता है, मासूम का माना यह है कि नबी को खुदा गुनाहों से बचाता है। तवज्जो रखना, और ये नबी की खासियत है कि नबी मासूम होता है। नबी के बाद सहाबी बड़ा मकाम रखता है रजी अल्लाह अनहो, लेकिन सहाबी मासूम नहीं होता। हाँ, नबी की सोबत की बरकत से सहाबी महफूज जरूर होता है। मासूम का माना यह है खुदा नबी से गुनाह होने देता नहीं है, और महफूज का माना यह है कि सहाबी से गुनाह हो तो जाता है, अल्लाह इसके नाम अमाल में रहने देता नहीं है। देखो सारे सवाल खत्म हो गए, ये दिफाए साहबा का इतना बड़ा जुमला है ना, सारे सवाल खत्म हो गए। मेरी बात समझ आ गई? अल्लाह नबी से गुनाह होने देता नहीं है, सहाबी से गुनाह हो तो जाता है,
खुदा नामे अमाल में रहने देता नहीं है, तो जिससे गुनाह होने न दे उसे मासूम कहते हैं और जिसके नामे अमाल से रहने न दे उसे महफूज कहते हैं। नबी मासूम होता है, सहाबी महफूज होता है। तवज्जो रखना, मेरा उनवान ये नहीं, इस पे फिर कभी दिफाए साहबा के उनवान में फिर चलूंगा, मैं सिर्फ एक जुमले की वजाहत करने लगा हूं। नबी मासूम होता है, सहाबी महफूज होता है, लेकिन नबी अकेला हो तो मासूम है, सहाबी अकेला हो तो महफूज है, लेकिन अगर सारे जमा हो जाएं तो ऐसे ही मासूम है जैसे नबी मासूम है। उसकी वजह, नबी अकेला नुमाइंदे खुदा होता है और सहाबी अकेला हो तो कभी नफ्से नबी के वस्फे सदाकत की नुमाइंदगी है, अकेला हो वस्फे अदालत की नुमाइंदगी है, अकेला हो वस्फे हया की नुमाइंदगी है, अगर अकेला हो वस्फे शुजात की नुमाइंदगी है, अगर अकेला हो वस्फे तदब्बुर की नुमाइंदगी है, अगर अकेला हो वस्फे फकाहत की नुमाइंदगी है, अगर अकेला हो तो वस्फे अमानत और हया की नुमाइंदगी है, अगर अकेला हो तो वस्फे सिर और रास की नुमाइंदगी है। मैंने कितनी बातें की है शायद तू समझा नहीं है। कभी मुझे लोग कहते हैं मौलाना आपने घंटा बयान किया, मैंने कहा तू पगला समझा नहीं है, मैंने घंटे में 5 घंटों को बंद किया है, मैंने इतने दलाल समेट दिए हैं, लेकिन तू समझा नहीं, फिलाता चला जा 5 घंटे में फिला दे। मैं कहता हूं नबी अकेला है तो सारे औसाफ का अकेला नुमाइंदा, नबी में अदालत, नबी में सदाकत, नबी में शुजात, नबी में अमानत, नबी में सारे औसाफ बतरते अतम होते हैं, लेकिन सहाबा में किसी में गलबा सदाकत का है, किसी में गलबा अदालत का है, किसी में गलबा अमानत का है, नबी में सारे औसाफ एतदाल से चलते हैं। पता ये चला कि नबी तन्हा हो नुमाइंदे खुदा होता है और सहाबी अकेला हो नुमाइंदा तो होता है, लेकिन कुछ औसाफ का नुमाइंदा कामिल होता है, कुछ कमी रह जाती है, और जब सारे जमा हो जाए तो नबी के नुमाइंदा कामिल बनते हैं। सहाबी नबी अकेला हो तो मासूम होता है, सहाबी अकेला हो तो महफूज होता है, और जब सारे जमा हो जाए तो फिर पैगंबर की तरह इजमाए सहाबा मासूम होता है। इसको मैं समझाने के लिए तेरी जुबान में जुमला गए तो ये जुमला तूने कई बार अपने खतीबों से सुना है, लेकिन ये जुमला तूने कभी भी शायद अपने वकील से नहीं सुना। तेरा खतीब कहता है ओ जी नबी चांद है, सहाबा सितारे हैं। मैंने कहा कभी तू माना समझा है इसका मतलब क्या है, नबी चांद है सहाबा सितारे हैं, इसकी शरह अपने वकील से सुनना। मैं कहता हूं नबी चांद है सहाबा सितारे हैं, नबी महफूज है ये महफूज, नबी मासूम है ये महफूज है, क्या मतलब? नबी चांद है सहाबा सितारे हैं, जब चांद बिखरता है तो फिर सितारे बन जाते हैं और जब सितारे सिमटते हैं तो फिर चांद बन जाता है, नबुव्वत बिखरती है सहाबा बन जाते हैं, सहाबा सिमटते हैं नबुव्वत बन जाती है। इस्मत फैल जाए तो फिर हिफाजत बनती है, हिफाजत सिमट जाए तो फिर इस्मत बनती है। नबी मासूम है सहाबी, बोलो ना। मैं कभी साथियों से कहता हूं दिफाए सहाबा पे मुझसे बयान करा, मुझसे लड़ना नहीं समझे तुझे, मैसेज ना चला, दिफाए साहबा पे बयान करा और दिफाए साहबा मेरे दलायल सुन, मेरी मौत के बाद तूने कहने वकील मर गया है, जिंदगी में मान, नहीं समझा, जिंदगी में मान। और कितने यहाँ बैठे होंगे मुझे नहीं पता, अल्लामा हैदरी हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज, मैं उनको मानता हूँ, दुनिया से चले गए, एक सफर भी ऐसा नहीं हैदरी साहब सरगोते आए हूँ और मुझे मिले बगैर चले गए, पूछ लो, कभी ऐसा नहीं हुआ, जब भी आए मिलकर गए हैं, जब भी आए मिलकर गए, कहते तुम नहीं जानते इसे मैं जानता हूं, तुम खिताबत इसकी देखते हो, मैं खिताबत नहीं देखता, जो चीजें मैं देखता हूँ तुम्हारे इल्म में नहीं है, अब तो दुनिया से चले गए ना, मैं इसलिए कहता हूँ दिफाए सहाबा पे दलायल सुन, सहाबा की वकालत करा, और हमारा ईमान है नबी मासूम है सहाबी, बोलना सहाबी। मैं बता ये रहा था एक तबका वो है जो नबी को मासूम नहीं मानता, है या नहीं, बोलना, वो दूदी छुपाना क्या है, जो तेरे इलम में नहीं, मैं नाम लूंगा, जो तेरे इलम में है बताने की जरूरत नहीं है, एक तबका वो है जो नबी को मासूम नहीं मानता और एक तबका वो है जो नबी के बाद 12 मासूम मानता है। तवज्जो रखना, जो नबी को मासूम न माने ये इल्हाद वाला है और जो नबी के बाद 12 माने वो बिदत वाला है, तो जो बाद में माने मुजरिम तो वो भी है, और जो नबी को न माने मुजरिम वो भी है। नबी को मासूम नहीं माना मुजरिम नंबर 1 है, बाद में 12 माने मुजरिम नंबर 2 है, मैं मुजरिम इसे भी मानता हूँ, मुजरिम इसे भी मानता हूँ, ये नहीं है एक को छोड़ दे एक को मान ले, ना ना, हम तो खुली वकालत करते हैं।
अल्लामा हैदरी दुनिया से चले गए, मैं खुदा की कसम उठा कर कहता हूँ, मौलाना हैदरी मुझे मेरे घर आके फरमाया, फरमाते हैं मौलाना साहब मैं दाद देता हूँ, हम एक को छेड़ते हैं तू सब को छेड़ता, हमने एक को लिया तूने किसी को नहीं छोड़ा, कहते यार तेरी हिम्मत है, मैं तेरी हिम्मत पर दाद देने तेरे घर तू जाता हूँ। मैं कहता हूँ अल्लाह हमें ये बात समझने की तौफीक अता फरमाए, मेरी बात को समझना, नबी बोलो ना, पैगंबर मासूम है, नबी के नबी को मासूम न माने इलाहाद वाला, और नबी के बाद मासूम माने तो बिदत वाला। मैंने कहा ना बिदत आम है, बड़ी भी है छोटी भी है, मैंने तेरे सवालों का जवाब पहले दे दिया था, बाद में की चिट लेकर तो फिर ना गए ओ जी ये तो ये है, तो मैं यूं कह दिया, मैंने शुरू में कह दिया था कमी करे इलाहाद वाला, इजाफा करे तो बिदत वाला, और अगर नबी को मासूम मान के बाद वाले को महफूज मान ले तो ये सिरात मुस्तकीम वाला है। मैंने नबी को मासूम माना, मेरे पास दलील मौजूद है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी, मैंने नबी को मासूम माना, मेरे पास दलील मौजूद है, फबिहुदाहु मुख्तदी, मैंने पैगंबर को मासूम माना, मेरे पास दलील मौजूद है, वमन युतिर रसूला फकत अता अल्लाह, मैंने पैगंबर को मासूम माना, मेरे पास दलील मौजूद है, अतीउल्लाह व अतीउर रसूला, मैंने पैगंबर को दलील माना मासूम माना, मेरे पास तो दलाइल मौजूद है, तवज्जो रखना मैं तुझे अकली दलील देने लगा, शायद तू वकील के अलावा कहीं से ना सुने, मेरी दलील को तवज्जो समझना, नबी को मासूम क्यों माना है, मेरी अकली दलील ही है, खुदा ने इंसान को दो चीजों से पैदा किया, एक का नाम मट्टी वाला बदन है, एक का नाम आसमानी रूह है, कुरान कहता है वलकद खलकनल इंसान मिन सलसालि मिन हमइम मसनून, मैंने मट्टी से पैदा किया, पैदा सबैतुहु वनफख्तु फीहि मिन रूही फकौलु साजिदी, फिर मैंने इसमें रूह डाली है, इंसान में दो चीजें हैं, नंबर एक जमीन वाली नफ्ती है, नंबर दो आसमान वाली रूह है, अगर ये मट्टी वाला बदन इसको भूख लग जाए इसे खुराक चाहिए, बदन मट्टी वाला खुराक मट्टी से आई है, अगर ये बीमार हो जाए इसे दवा चाहिए, बदन मट्टी वाला दवा मट्टी से आई है, और अगर रूह बीमार हो जाए इसको दवा चाहिए, रूह भी आसमान से इसकी दवा भी आसमान से, अगर रूह को भूख लग जाए रूह को खुराक चाहिए, रूह आसमान वाली है तो इसकी खुराक भी आसमान से, जिसका नाम बहिये इलाही है तो वो भी आसमान से आती है, अगर ये बदन बीमार हो जाए इसे तबीब चाहिए जिसे डॉक्टर हकीम कहते हैं, अगर रूह बीमार हो जाए इसे तबीब चाहिए जिसे नबी और रसूल कहते हैं, और तबीब जिस मर्ज का मुआलिज हो उस मर्ज में तबीब का मुबतला होना ये तबीब का ऐब है, तो मुझे कहो मौलाना मेरे दादा जान ये पेचस के मरीज है, मैंने कहा सरगोदे भेजना, बहुत अच्छा हकीम मेरे गाँव में मौजूद है, तुम अपने दादा जान को लेकर आए, आप बैठे हुए थे सब मतब से उठे फिर आए, पांच मिनट बाद उठे और फिर आए, फिर उठे और फिर आए, तुमने पूछा कि इम सब किधर जाते हैं, उसने कहा पेचस के मरीज है, तुमने कहा मेरा दादा तो दिन में 10 मर्तबा जाता, मैं इससे परेशान था, हकीम तो 5 मिनट बाद जाता है, ये तो कादियानी का पैर हुकार लगता है, अरे ये कैसे बना, अब इसके अंदर अहम है, मैं बता ये रहा था कि तबीब जिस मर्ज के अंदर मुबतला हो उस मर्ज में मुबतला होना ये तबीब का ऐब है, नबी अमराज जिस्मानिया के तबीब बन के नहीं आए, नबी अमराज रूहानिया के तबीब बनकर आए हैं, और मर्ज रूहानी का नाम गुना है, पैगंबर गुना वाले मर्ज का मुआलिज है, अगर नबी गुना करेगा तो ये तो तबीब अपने मर्ज में मुबतला हुआ, तबीब जिस मर्ज का तबीब है उसमें मुबतला होना अगर तबीब का ऐब है तो फिर पैगंबर तबीब है रूहानी मर्ज का जिसे गुनाह कहते हैं, अगर ये गुनाह करेगा तो ये पैगंबर का ऐब होगा, अल्लाह नबी को ऐब से पाक रखते हैं, अल्लाह नबी को ऐब से पाक रखते हैं। मैंने कहा नबी मासूम है, मेरी नकली दलील भी है मेरी अकली दलील भी है, तो नबी को मासूम नहीं जानता, मैंने कहा दलील पेश कर, कहते दलील मौजूद है, मैंने कहां पे, कहते कुरान में है, कुरान कहते ऐसा आदम और रब्बा हो, आदम अलैहिस्सलाम ने खुदा की नाफरमानी की, मैंने कहा आधा कुरान पढ़े नतीजा और निकलता है, कुरान पूरा पढ़े नतीजा और निकलता है, मेरे अभी आज कल की बात है, एक चिट आ गई, वो जी कुरान कहते हैं इन्नक ला तस्मिउल मौता, मैंने कहा कुरान कुछ आगे भी कहता है, आदि आयत पढ़े तो और बात है, आगे पढ़े तो और बात, कहते जी क्या मतलब, मैंने कहा इन्ने गल्ला तस्मिल मौता का माना क्या है, कहते हैं माना ये ऐ नबी अमुर्दों को नहीं सुना सकते, मैंने कहा मैं कब कहता हूँ सुना सकते हैं, अगर मैं कहता नबी सुनाता है तो दलील मेरे खिलाफ होती, मैं तो नहीं कहता नबी सुनाता है, मैं कहता हूँ खुदा सुनाता है, कोई ऐसी आयत पेश कर खुदा भी नहीं सुना सकता तो मेरे खिलाफ तो तब होगी ना, कहते जी नहीं नहीं जब नबी नहीं सुना सकता तो वो सुनता भी नहीं, मैंने कहा चलो आगे
پڑھ آگے آیت میں پھر تیسری آیت میں اس کے بعد لکھا ہے ان تسمیو اللہ میں یومنو بی آیاتنا میں نے کہا ترجمہ کر کہتا جی ترجمہ یہ ہے اے نبی تو کافر کو نہیں سنا سکتا تو میں نے کہا کافر سنتا نہیں تھا کہتا جی سنتا تھا تو میں نے کہا جب نبی نہیں سنا سکتا تو کافر کیسے سنتا ہے کہتا جی سن تو لیتا ہے نفع نہیں ہے میں نے کہا یہ بھی سن تو لیتا ہے نفع نہیں تو دونوں کا ایک معنی بیان کرنا انک اللہ تسمع الموتا کا معنی اور ہے ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا کا معنی اور ہے کہتا ہے درمیان میں اور بھی آیت ہے چھوڑ گئے میں نے کہا نہیں نہیں چھوڑی نہیں تو بتا دے کہتا ہے درمیان میں آیت ہے انک اللہ تسمع الموتا آگے لکھا ہے ولا تسمع ثم الدعاء اے نبی تو بہرے کو نہیں سنا سکتا تو دیکھو قرآن نے موتا کو بہرا کہہ دیا مردے کو بہرا کہہ دیا تو بہرا تو نہیں سنتا میں نے کہا میں قرآن دکھاتا ہوں ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا نبی تو کافر کو نہیں سنا سکتا تو کافر کو خدا نے بہرا کہا سمن بکمن عمیون تو کہہ دے کافر سنتا بھی نہیں ہے کافر دیکھتا بھی نہیں ہے کافر بولتا بھی نہیں ہے ابو جہل سنتا تھا کہتے جی ہاں میں نے کہا سمن کیوں کہا ابو جہل بولتا تھا کہتے جی ہاں میں نے بکمن کیوں کہا ابو جہل دیکھتا تھا کہتے جی ہاں تو میں نے کہا عمیون کیوں کہا مجھے بتا تو صحیح نا اگر مردہ یہ اگر مردے کو خدا نے کہا یہ بہرا نہیں سنتا تو پھر کافر کو بھی کہا نا بہرا تو کہہ دے وہ بھی نہیں سنتا کہتے نہیں سنتا تو تھا فائدہ نہیں ہے دیکھتا تو تھا فائدہ نہیں ہے ارے یہ بولتا تو تھا حق نہیں بولتا تو میں نے کہا پھر یہی بات کہہ لے وہ سنتا تو ہے فائدہ نہیں ہے تم تبلیغی جماعت والے جماعت میں نکلو اور کو چلو جی قبرستان میں بھی چلے جائیں اور قبر پر جا کر کہو اللہ کے حکموں کو اللہ کے حکم نبی کے طریقوں میں کامیابی ہے بتاؤ کو فائدہ ہوگا بتاؤ نا اس کا کیا معنی وہ سن نہیں رہا فائدہ نہیں ہے میں نے کہا جس طرح بعض کافر سنے تو نفع نہیں ہے مردہ سنے تو نفع نہیں ہے اگر اتنا ہی شرک ہوتا تو صحابہ کیسے اس کو اختیار کرتے رضی اللہ عنہ کیا شرک صحابہ بھی اختیار کر لیتے بندہ کہتے سماع موتا کا عقیدہ شرک ہے مولانا گگوئی فرماتے ہیں صحابہ قائل تھے تو پھر شرک کی صحابہ الیاس باللہ مشرک ہو سکتے ہیں تو سمجھتے نہیں ہے کتنی بڑی ذات کی ہے وہ صحابہ کو مشرک بھی کہتا ہے پھر بھی میرا یار ہے میں اس کو یاد نہیں مانتا میں بتا یہ رہا تھا نبی معصوم ہے توجہ قاضی قرآن میں ہے آدم علیہ السلام نے نافرمانی کی میں نے کہا آدم نہیں پورا قرآن پڑھو کہتے جی کیا میں نے کہا آگے قرآن میں لکھا ہے نسی آدم نسی آدم آدم علیہ السلام تو بھول گئے تھے میں نے کہا بھول کر کام کرے تو گناہ ہوتا ہے کہتے ہیں نہیں تو میں نے کہا پھر گناہ کیسے اگر قرآن نے بات کی ہے تو قرآن نے جواب بھی تو دیا ہے نا کہ پھر گناہ کیسے مجھے کہتا ہے گناہ نہیں تھا میں نے کہا قرآن کہتا نہیں تھا میں کیسے مان لوں گا کہتا ہے جب گناہ نہیں تھا تو آدم علیہ السلام کو خدا نے جنت سے زمین پہ کیوں اتارا ہے جب گناہ نہیں تھا تو دونوں میں 40 سال جدائی کیوں ہے جب گناہ نہیں تھا آدم حوا علیہ السلام روئے کیوں ہے جب گناہ نہیں تھا تو ربنا ظلمنا انفسنا کیوں کہا ہے اس سے تو پتہ چلتا ہے گناہ ہے میں نے کہا نہیں نہیں گناہ نہیں تھا میں تجھ سے مسئلہ پوچھتا ہوں مجھے بتا اگر روزے دار آدمی روزے کی حالت میں کھا لے اور بھول کر کھائے روزہ ٹوٹ جاتا ہے مجھے کہتے ہیں نہیں میں نے کہا روزے دار اگر بھول کر پی لے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے بتاؤ میں مسئلہ پوچھنے لگا ہوں تجھے پھنس جانا ہے جب میں رکتا ہوں نا ویسے نہیں رکتا روزے دار آدمی بھول کر کھا لے تو روزہ روزے دار بھول کر پی لے تو روزہ نمازی بھول کر بات نماز میں کر لے تو پھر کیوں بھول چونکہ معاف ہے تو کیوں ٹوٹی ہے اگر معاف نہیں تو روزہ توجہ معاف ہے تو نماز کیوں ٹوٹی اور معاف نہیں تو روزہ کیوں نہیں ٹوٹا گل سمجھ آئی اب یہاں تمہیں وکیل کی ضرورت پیش آنی ہے نہیں سمجھ آئی موکل پھنسے تو پھر وکیل ہوتا ہے نا اور پوچھو جہانگیر سے کتنا سستا وکیل ہے چائے نہیں پیتے بوتل نہیں پیتے کھانا کھا لیا اتنا سستا تمہیں کو ملے گا ایسا سستا وکیل ملے تو اس کو گالیاں نہیں دیتے بیٹا اسے وکالت کراتے اور گال سمجھ آئی تمہیں کہ نہیں میں بات توجہ رکھنا اب میری دلیل سمجھنا میں نے کہا روزے دار بھول کر کھا لے تو روزہ توجہ روزے دار بھول کر پی لے تو روزہ بولتے جاؤ نا نمازی بھول کر نماز میں بات کر لے تو پھر اس سے پتا چلا نمازی کا بھول جانا اور ہے روزے دار کا بھول جانا اور ہے تو پتا چلا امتی کا بھول جانا اور ہے نبی کا بھول جانا اور ہے جو روزے دار اور نمازی کے بھولنے میں فرق ہے وہ امتی اور نبی کے بھولنے میں فرق ہے تو کہے گا وہ کیسے روزہ عالم غبوبت میں ہے نماز عالم مشاہدہ میں ہے
روزے دار عالم غیبوبت میں ہے، نمازی عالم مشاہدہ میں ہے، کیا مطلب؟ نمازی خدا کے سامنے ہے اور گویا خدا کے دربار میں کھڑا ہے، اور یوں کھڑا ہے جیسے کسی کے سامنے کھڑا ہو، اسے مشاہدہ کہتے ہیں۔ مشاہدہ کیسے؟ توجہ رکھنا، جب کوئی مجرم کسی کے دربار میں جائے یا کوئی چھوٹا کسی کے بڑے کے پاس جائے، اور مجرم کو کیسے کہا جاتا ہے، توجہ رکھنا ذرا، مجرم کہہ لو، ملزم کہہ لو، یا جو آدمی اپنی خطائیں مانے تو کیسے کہتے ہیں؟ کبھی کوئی پکڑا جائے نا بندہ، کہتے ہیں ہاتھ کھڑے کرو، اوکے۔ میں اللہ کو وقت نہیں ہے، پورا گھنٹہ اس پہ لگ جانا ہے اگر میں فلسفہ صلات شروع کر دوں، اور میں اللہ کا اتنا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں جتنا ادا کروں کم ہے۔ الحمد للہ تعالیٰ، یہ حکمتیں جو اکابر نے لکھی ہیں نا، تمہارے اس نوکر نے سمجھی۔ کیا کہتے ہیں؟ کھڑے ہو جاؤ، کھڑا ہوا کہ نہیں؟ یہ نماز میں کھڑا ہو گیا، ایسے ہی ہوتا ہے نا، ہاتھ کھڑے کرو، یہ ہاتھ کھڑے ہو گئے، کان پکڑو، یہ دیکھو کانوں کا ہاتھ لگا لیے، ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو، یہ کھڑا ہو، ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جی معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہوگی، آئندہ نہیں کروں گا۔ سبحانک اللہ وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اللہ میں نکما ہوں، آپ پاک ہیں، اور ہے نا سارا کچھ، گھٹنے ٹیکو۔ میں نے اپنے مخالف کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا، گھٹنے ٹیک لیے، اب یہ رکوع میں کھڑا، کھڑے ہو کر کہو ہم نے تمہیں معاف کیا، کھڑے ہو کر کہو، کہتے سمع اللہ لمن حمیدہ، اپنی زبان سے کہو، زبان سے کہہ رہا ہے سمع اللہ لمن حمیدہ، جی چاہتا ہے میں نے سارے کام کر لیے، نہ پاک تھا معاف کر دیا ہے، میں خدا کا سجدہ شکر ادا نہ کروں، یہ اپنی پیشانی زمین پہ رکھ کے کہتا ہے سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پیشانی زمین پہ رکھ دی ہے، اب دل میں کہتا ہے اللہ میں نے ہاتھ بھی کھڑے کر دیے، میں نے کان بھی پکڑ لیے، میں نے ہاتھ باندھ دیے، گھٹنے ٹیک دیے، اللہ میں نے اپنا ناک بھی زمین پہ رگڑ لیا، اگر زمین پھٹ جاتی میں اور نیچے چلا جاتا، توجہ رکھنا، زمین پھٹ جاتی، آپ کہتے ہیں مہمان کو، آپ اچانک آئے ہیں، میرا دل کرتا میں دیسی مرغ آپ کو پکاتا کرتا، لیکن آئے جو آپ اچانک ہے، میری مجبوری ہے، توجہ رکھنا، ایک رکعت میں، توجہ، ایک رکعت میں قیام ایک ہے، رکوع ایک ہے، قوما ایک ہے، سجدے دو ہیں، یہ دو سجدے کیوں ہیں؟ دل چاہتا ہے زمین پھٹ جاتی اور نیچے جاتا، اللہ فرماتے اور نہیں جا سکتا، ایک مرتبہ اور جا، اور نہیں جا سکتا، ایک مرتبہ، یہ ایک مرتبہ اور جانا تیری اس خواہش کی تکمیل ہے، زمین پھٹ جاتی تو میں اور نیچے جاتا، میرا دل تکلتا ہے مکھن کھواندا، میں کہا چل مکھن نہیں تو کوئی شاید ہونی ہے نا، وہی لایا، گل سمجھ آئی کہ نہیں؟ میں تمہیں ترغیب نہیں دے رہا، تیرے اللہ کا بڑا شکر ہے، میں صبح مکھن مچھی لسی اور دودھ اپنے شاگرد کے گھر سے کھا کر چلوں، شاگرد اولاد کی طرح ہوتے ہیں، اولاد سے کیا حجاب ہوتے ہیں، میں ساتھ بھی کہتا ہوں اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ نے اتنا کچھ دیا ہے میں تمہیں اللہ کی کرم ادا نہیں کر سکتا، میں جلسے والوں کے پاس جاتا ہوں نا، میں کہتا ہوں کھانا نہ پکاؤ، کہتے کیوں؟ میں نے کہنا دیسی گھی میں پکاؤ، تجھے کہنا گاٹ ڈال ڈال لبدا سانواں دیسی کھوا، اب تمہیں تو نہیں پتا نا میں گاؤں کا نمبردار ہوں، تمہیں تو نہیں پتا میری بھینسیں ہیں، تمہیں تو نہیں پتا میرے گھر کی خوراک کیا ہے، تمہیں تو فتوا جڑ دینا نا، وہ پیشہ ور موروی سمجھ کر کار لے کار ڈال ڈال لبدا سانو دیسی جو پکا، اس کا حال کیا کہ تم پکاؤ ہی نا، ہم رسے میں کہتے ہیں مولانا سفی اللہ صاحب آپ ذرا سادی سبزی فلاں چیز پکانا، انہوں نے تو نہیں نا کہنا، انہوں نے دیکھا ہوا ہے، جلسے والا تو دیکھا ہوا نہیں ہے نا، جس لیے ہم جلسے والے کے پاس کھانے کے بجائے راستے بے تکلف دوست سے کھانا کھا کر آ جاتے ہیں، الجھن ہی کوئی نہیں ہوتی، پسند کے کھانا کھلاتا ہے اور خوش بھی ہوتا ہے، بات ٹھیک ہے غلط ہے، چلیں بات چل پڑی، میں تو مسئلہ سمجھانے لگا تھا، نمازی اگر بھول کر بات کرے تو نماز، روزے دار بھول کر بات کرے تو روزہ، کیوں؟ توجہ، نمازی عالم مشاہدہ میں، روزے دار عالم غیبوبت میں، امتی کی عبادت غیبوبت والی، نبی کی عبادت مشاہدہ والی، نبی بھول جائے تو ڈانٹ پڑتی ہے، نمازی بھول جائے تو ڈانٹ نہیں پڑتی، تو روزے دار کی طرح جو غیبوبت والا ہے، اور نبی تو نمازی کی طرح جو عالم مشاہدہ والا ہے، عالم مشاہدہ والے کو ڈانٹ پڑ جاتی ہے، غیبوبت والے کو ڈانٹ نہیں پڑتی، امتی کی عبادت غیبوبت والی، نبی کی عبادت مشاہدے والی، ذرا نقطہ سننا، حدیث جبریل مشکات شریف کتاب الایمان کی پہلی روایت ہے، جبریل امین نے کہا اخبرنی عن الاحسان، حضور بتائیں احسان کیا ہے،
جبریل امین کو نبی نے جواب دیا ان تعبد اللہ کانا کا تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، عبادت یوں کر تو خدا کو دیکھتا ہے، اگر یوں نہ کرے عبادت یوں کرنا خدا تجھے دیکھتا ہے۔ شیخ الحدیث مولانا سرور دامت برکاتم اشرفی علیہ بخاری کی شرح میں لکھتے ہیں، عبادت یوں کر تو خدا کو دیکھتا ہے، یہ عبادت نبی کی ہے، خدا نبی کو دیکھے، نبی خدا کو دیکھے، اور تیری عبادت یوں نہیں ہے تو خدا کو دیکھ، تیری یوں خدا تجھے دیکھے، یہ عالم غیبوبت والی ہے۔ تو نبی کی عبادت مشاہدہ والی، امتی کی عبادت غیبوبت والی، غیبوبت والا بھول جائے تو ڈانٹ نہیں ہے اور مشاہدے والا ڈھونڈ جائے، اگر بھول جائے تو پھر ڈانٹ پڑا کرتی ہے۔ ذرا نقطے پہ توجہ رکھنا، بات تو آگے آنی ہے، میں صرف نقطہ درمیان میں بات چل پڑی تو بات دینے لگو۔ جب ہم دیوبند والے کہتے ہیں نبی قبر میں زندہ ہے تو بندہ پوچھتے دلیل کیا ہے، میں کہ تو قرآن نے نہیں کہا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، خدا نے کہا شہید زندہ ہے، کہتے دلیل کیسے بنی ہے، حکیم الامت تھانوی کی دلیل دیکھنا، فرماتے شہید کو دیکھو یہ مقتول فی سبیل اللہ ہے اور نبی کو دیکھو یہ مقتول فی اللہ ہے، اگر مقتول فی سبیل اللہ زندہ تو مقتول فی اللہ بڑھ کے زندہ ہے۔ مقتول فی اللہ کا معنی کیا، جو خدا کے راستے کو دیکھے اور پھر جان دے اسے مقتول فی سبیل اللہ کسے کہتے ہیں، اور جو خدا کو دیکھے اور پھر جان دے یہ مقتول فی اللہ ہے۔ نبی خدا کو دیکھ کے جان دیتا ہے، مقتول فی اللہ ہے۔ شہید راہ خدا کو دیکھ کے جان دیتا ہے، یہ مقتول فی سبیل اللہ ہے۔ راہ خدا کو دیکھ کے قتل ہونے والا وہ زندہ ہے، تو خدا کو دیکھ کے جان دینے والا بڑھ کے زندہ ہے۔ چلے میں بات سمجھا رہا تھا، نبی معصوم ہے، نبی میں نے کہا تیری دلیل کا میں نے جواب دیا، چلے ایک ذرا جواب اور سن لینا، توجہ رکھنا۔ میں نے کہا نا بھائی، روزے دار کا معاملہ اور ہے، نمازی کا معاملہ اور ہے، امتی کا معاملہ اور ہے، نبی کا معاملہ اور۔ کہتے ہیں معاملہ اور کیسے ہے؟ میں نے کہا تجھے بات سمجھانے لگو، تو نے بیٹے کو بازار بھیجا، کہا جاؤ بیٹا بازار سے 100 روپیہ لے جاؤ، ادرک بھی لاؤ، پیاز بھی لاؤ، لہسن بھی لاؤ، دھنیا بھی لاؤ، ہری مرچ بھی لاؤ، کہ چیزیں منگوائی۔ بیٹا دکان سے واپس آیا، تھیلا کھولا، اس میں ادرک نہیں تھی، تو نے بیٹے کو ڈانٹا ادرک کیوں نہیں لایا؟ وہ کہتے ہیں ابو جی بھول گیا۔ ساتھ والے کہتے ہیں بزرگا ڈانٹ مت، بیٹا تھا، 10 کام اس کے ذمے لگائے، اگر بھول گیا تو کون سی قیامت ٹوٹ پڑی ہے، تو نے وہ ایک چیز تو نہیں، تو بھی تو اس کو 20 چیزیں کہی تھی، بھول گیا تو کیا ہوا، لیکن تو نے 10 روپے دیے، بچے کو دکان پہ بھیجا، بیٹا ادرک لا۔ وہ تھوڑی دیر بعد واپس آیا، پوچھتے ہو ادرک لائے ہو؟ کہتے ابو جی بھول گیا، اب ڈانٹ پڑتی ہے، اور تیرے ذمے ایک کام تھا تو پھر بھی بھولا ہے۔ تو نبی کی مثال یوں ہے، خدا نے جنت میں فرمایا تم جو چاہو گے اس ایک درخت کے قریب نہ جانا، صرف ایک کام ہے آدم، صرف ایک کام، اس ایک کے قریب نہ جانا۔ اگر کئی ذمے کام ہو اور بندہ ڈھول جائے تو ڈانٹ پڑا کرتی ہے، اور ذمے ڈانٹ نہیں پڑتی، ذمے ایک کام ہو وہ بھی بھول جائے تو ڈانٹ پڑا کرتی ہے۔ ارے امتی کی مثال تو نمازی روزے دار کی ہے، جس کے ذمے کئی کام، روزہ بھی، تلاوت بھی، نمازیں بھی، کاروبار بھی، نمازی کے ذمے ایک کام ہے صرف خدا سے باتیں کرنا، ایک کام تھا تب بھی بھولا ہے، ڈانٹ پڑ گئی ہے، کئی کام ہے تو پھر ڈانٹ نہیں ہے۔ نبی کے ذمے ایک کام تھا، خدا نے فرمایا پھر بھی بھولا ہے، تو نبی کا بھولنا اور ہے، امتی کا بھولنا اور ہے۔ تو جب نبی کو ڈانٹ پڑی ہے تو نبی کے شان کے لائق یہ تھا، وہ کہنے لگا ہاں اللہ بالکل، مجھے بھول کر بھی کام نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے بھول کے کیا ہے، اللہ میں نے گناہ کر لیا ہے، معاف کر دیجئے، گناہ تو تھا ہی نہیں، تو نے گناہ کیسے کہہ دیا؟ میں بات سمجھانے لگا، غفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک، کہہ دے قرآن میں نہیں ہے خدا نے نبی کی غلطی کو گناہ کہا۔ میں نے کہا تو سمجھا نہیں ہے، اس کا معنی یہ نہیں تھا۔ استاد کے پاس مہمان آیا، شاگرد کو بھیجا کہ بیٹا گلاس لے لو، ہمارے گھر سے کپ گرم دودھ کا لاؤ، اور شیشے کے گلاس میں لانا۔ شیشے کے گلاس میں وہ گرم کپ دودھ کا لا رہا تھا اور اس کو ٹھوکر لگی اور گر گیا، بچہ وہیں کھڑا ہے۔ استاد جی معاف کر دو، دودھ گر گیا، گلاس ٹوٹ گیا ہے۔ استاد کہتے تو نے خود توڑا ہے؟ کہتے نہیں، جان بوجھ کے توڑا ہے۔ کہا جی نہیں تو پھر کیوں معافی مانگتا ہے؟ کہتے استاد جی غلطی ہوگی، مجھے معاف کر دو۔ استاد کہتے تیرا قصور ہی نہیں ہے، تجھے کیا معاف کرنا، تو نے جان بوجھ کے تو توڑا نہیں ہے، کیا معاف کرو؟ کہتے نہیں استاد جی مجھے معاف کر دیجئے۔ مہمان سمجھدار تھا، اس نے کہا استاد جی شاگرد شاگرد میں فرق ہے، یہ ذکی ہے، یہ حافظ والا ہے اور بڑا حس والا طالب علم ہے، گناہ بنتا تو نہیں ہے، قصور بنتا تو نہیں ہے، آپ اس کی دل جمی کے لیے فرما دو، بیٹا قصور بنتا نہیں، جسے تو قصور سمجھتا ہے نا، چل میں نے معاف کر دیا، بیٹا خوش ہو گیا۔ خدا بھی فرماتے ہیں میرا پیغمبر تو بھولا ہے، گناہ بنتا تو نہیں ہے، لیکن اگر تو گناہ کہتا ہے ما تقدمہ من ذنبک، چل میں نے اسے بھی معاف کر دیا۔
ये बनता तो नहीं है, चल मैंने इसे भी माफ कर दिया। खुदा नबी को तसल्ली देता है, तू बेईमान गुनाह कहता है। खुदा पैगंबर को तसल्लियां दे रहा है और तू बेईमान गुनाह कह रहा है। मैं कह रहा था कि नबी बोलो भाई थक गए, थकना तो मुझे चाहिए। नबी मासूम है और नबी के बाद कौन है माफू। मैंने कहा जो नबी को मासूम न माने इल्हाद वाला, और जो नबी के बाद मासूम माने वो बिदत वाला, और जो नबी को मासूम मान के बाद वाले को महफूज माने या मुज्तहिद को माजूर माने, इसे सिरात मुस्तकीम वाला कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। एक और मसला पैगंबर की जात के बारे में आ गया। एक बंदा कहता है अगर तुम नबी की कब्र पे जाके सलात पढ़ते हो, नबी तब भी नहीं सुनते, नबी के रोजे पे सलाम पढ़ते हो, नबी तब भी नहीं सुनते, यहां से पढ़ोगे नबी तब भी नहीं सुनेंगे। एक कहता है नहीं नहीं, मैं नबी के रोजे पे जाऊं नबी तब भी सुनते हैं, मैं यहां से बोलो नबी तब भी सुनते हैं। मैंने कहा तवज्जो रखना नाना, जिसने नबी के रोजे पर भी सिमा का इनकार किया ये इल्हाद वाला कमी करता है, और जिसने दूर से सिमा का इकरार किया ये इजाफे वाला जो बिदत करता है, और जो नबी के रोजे पे सलाम को मान ले और दूर से फरिश्तों के जरिए पहुंचाना माने ये सिरात मुस्तकीम वाला है। हमने कहा दलील क्या है भाई, को तेरे पास दलील है तो पेश कर दे, तेरे पास तो कोई दलील है नहीं, तूने दलील पेश कौन सी करनी है। एक बंदा मुझे कहने लगा कि मेरे पास दलील मौजूद है। मैंने कहा कहां दलील है, कहते कुरान करीम में है नबी नहीं सुनता। मैंने कहा दलील पेश कर, कहते कुरान कहता है वल्लजीन यदउन मिन दूनिल्लाह, के देखो तुम जिन्हें खुदा के अलावा पुकारते हो दूनिल्लाह, और दून में तो सारे आ गए, उसमें नबी भी आ गया, सारे आ गए, तुम जिन्हें पुकारते हो ना ये तुम्हारी बात को सुनते नहीं है। अमवातुन गैरु अहया, अरे ये तो मुर्दे हैं, ये जिंदा नहीं है तो सुनेंगे कैसे। मैंने कहा मुझे बात तो बता, तवज्जो रखना मुझे बात बता, कुरान ने कहा अमवातुन कि ये मुर्दा है, तो जिसे मुर्दा कहे उसे क्या कहते हैं, कहते हैं अमवात। मैंने कहा फिर गैरु अहया कहने की जरूरत क्या थी, अमवात का माना मुर्दा, इसमें हयात नहीं है तो फिर गैर अहया क्यों कहा है, अमवात कहना काफी नहीं था, गैर अहया कहने की जरूरत क्या है। मैंने कहा जवाब दे, जवाब तो बना नहीं। वह ईद के दूसरे दिन की बात है, मेरे मरकज में बात थी, लोग आए सवाल चल रहे थे, मैंने कहा इसका जवाब दे, कहते मुझे तो पता नहीं। जब वो चुप हुआ तो मेरे साथी ही कहने लगे कि मौलाना आप वजाहत कर दे, तवज्जो रखना। मैंने कहा तवज्जो, एक मैयत वो होती है जिसमें कभी रूह आई ना हो, और एक मैयत वो होती है कि जिसमें रूह आए और निकल जाए। एक मैयत दोनों में फर्क है, एक मौत वो है कि जिसमें पहले रूह थी नहीं और फिर मौत आई। जैसे आपके सामने देखो ये माइक है, आपके सामने ये लोहा है, ये मुर्दा है। मुर्दे का मतलब क्या, इसमें कभी रूह आई ही नहीं है, ये भी मुर्दा। और एक इंसान पे मौत आती है तो वो इंसान भी मुर्दा है, लेकिन फर्क क्या है, इंसान में रूह आई है और फिर निकल गई है, एक ये मुर्दा है और एक ये है कि जिसमें रूह आई नहीं है। मैंने कहा दोनों में फर्क है ना, तो वो मुर्दा जिसमें रूह आए और निकल जाए उसे कुरान सिर्फ मैयत कहता है, और जिसमें रूह आई ही ना हो उसे अमवातुन गैरु अहया कहता है। खुदा ने बताया इससे मुराद वो बुत है कि जिसमें रूह आई ही नहीं है, जिसमें रूह कभी ना आई हो उसे बुत कहते हैं, और जिसमें रूह आई और निकल गई या सिमट गई उसको नबी या उम्मती कहते हैं। या खुदा ने इंसान की बात नहीं की, ये तो बुत की है। नहीं समझा दलील क्या, गैरु अहया जिसमें रूह कभी आए वो गैर अहया होता है, जिसमें रूह आए और निकले वो सिर्फ अमवात होता है। मैंने कहा कुरान इतनी बात कह दी तुझे नहीं समझे। वहीं बैठे एक साथी मुझे कहने लगा, अच्छा कहते हैं मुझे आप ये बताएं कि ये जो आप कहते हैं कि अमवात और गैर अहया ये बुत है, तो क्या कुरान कहते हैं वमा यशोरूना, तवज्जो वमा यशोरूना अयान युबासुन। पहले उसने दलील ली, कहते इनको तो शोर ही नहीं है, इनको तो पता ही नहीं है। मैंने कहा क्यों पता नहीं, कहते कुरान कहते वमा यशोरूना अय्यान युबासुन, पता ही नहीं कब उठेंगे। मैंने कहा तूने यहां से कब उठना है, कहते पता नहीं, तो मैंने कहा तू मुर्दा है या जिंदा। नहीं समझे, आप कब उठोगे यहां से जी, टाइम कब पता है, मैं बयान कब खत्म करूंगा, तो मुर्दे हो ना। कहता जी नहीं, तो मैंने कहा कुरान की दलील माने तो तू भी मुर्दा है, फिर नबी पर क्यों लड़ता है। हमारा शुरून अयान युबासून, मैंने कहा तुझे पता है मेरे पास से कब उठेगा, कहता जी नहीं। मैंने कहा फिर तू मुर्दा हुआ, कहते जी नहीं, तो मैंने कहा फिर ये दलील कैसे है कि वो मुर्दा है, ये तो है ही बुत के बारे में। मुझे मेरे साथी कहने लगे मौलाना बुत के बारे में, क्यामत को बुत भी उठेगा। मैंने कहा जी हाँ, कहते कहाँ लिखा है, मैंने कहा कुरान में, कहते किधर, मैंने कहा इन्नकुम मा ताबुदूना मिन दूनिल्लाह हसबु जहन्नम, इन्नकुम मा ताबुदूना मिन दूनिल्लाह हसबु
जहन्नम जिनको तुम पूछते हो ये जहन्नम का ईंधन है, इधर से खुदा उठाएंगे जहन्नम में फेंक देंगे। बकर के लोगों की दलील समझना, ममाती क्या कहता है, मिन दून इल्ला यदून मिन दून इल्ला, देखो दून इल्ला में सारे शामिल हैं। मैंने कहा ये गलती कभी ना करना, अगर दून इल्ला में अल्लाह के अलावा सबको शामिल करेगा तो कुरान कहता है इन्नकुम बमा ताबुदून मिन दून इल्ला, ये सब जहन्नम में जाएंगे। उज़ैर अलैहिस्सलाम की पूजा हुई कि नहीं, बोलो ना, मिन दून इल्ला हुई ना पूजा, तो फिर क्या कहोगे, ईसा अलैहिस्सलाम की पूजा ईसाई करता है कि नहीं, मिन दून इल्ला, तो क्या कहोगे फिर, अलयासुबिल्ला। तुम अगर दून इल्ला का माना ये करो अल्लाह के मासवा नबी भी शामिल, तो कुरान कहते हैं जिसे तुम पूजते हो मिन दून इल्ला ये तुम और दून इल्ला सारे जहन्नम में जाएंगे, नबी को तू नहीं मान सकता। आगे आयत मौजूद है इन्नल लजीन सबकत लहुम मिन्ना, आयत मौजूद है ना, खुदा ने अंबिया को निकाला तो पता चला कि मिन दून इल्ला में हर बंदा यूं नहीं होता जैसे तूने शामिल किया है। मैंने कहा दलील पेश कर, कहते नहीं मेरे पास कुरान मौजूद है, क्या दलील है, नबी कब्र में नहीं सुनता। मैंने कहा लाओ दलील, कहते उज़ैर अलैहिस्सलाम तवज्जो, उज़ैर अलैहिस्सलाम वफात पा गए और 100 साल तक जब खुदा ने जिंदा किया अल्लाह ने पूछा कम लबिस्ता, उज़ैर कितने साल तक ठहरा है, कहते हैं लबिस्तु यौमन औ बादा यौम, मैं दिन या दिन के बाद हिस्सा ठहरा हूं। अगर ये नबी होते, अगर बाहर के हालात का पता चलता, इधर हवाएं भी चली है, इधर बादल भी बरसे हैं, इधर तूफान भी आए हैं, इधर ये भी हुआ इधर वो भी हुआ, उज़ैर को तो पता ही नहीं चला, तो पता चला कि नबी कब्र में जिंदा नहीं है। मैंने कहा उज़ैर अलैहिस्सलाम से पूछा कम लबिस्ता, कितना अरसा ठहरे, कहा लबिस्तु यौमन औ बादा यौम, दिन या दिन के बाद हिस्सा, खुदा ने कहा बल लबिस्ता मिअत आमिन, आप 100 साल तक ठहरे हैं, कहा जी पता नहीं चला, इस बात की दलील के मुर्दे हैं। मैंने कहा तेरी दलील कुरान तोड़ता है, मुझे कहते हैं वो कैसे, मैंने कहा साहबे काफिये जिंदा थे या मुर्दा, कहा जी जिंदा थे, मैंने कहा जब उठे तो पूछा कम लबिस्तुम, कितना अरसा ठहरे हो, कहते हैं लबिस्ना यौमन औ बादा यौमिन, दिन या दिन के बाद हिस्सा, कुरान कहते हैं नहीं नहीं ये तो 309 साल ठहरे हैं, तो कह देना ये मुर्दे थे, कहते नहीं वो जिंदा थे। मैंने कहा पता तो इनको भी नहीं चला, अगर पता न चलना दलील मौत है, असाबे काफ को मुर्दा कह दे जबकि कुरान कहता है तसबम इकादम हम रुकूद, ये मुर्दे नहीं सोए थे, मुर्दे नहीं, अगर पता न चलना दलील मौत है असाबे काफ को भी कह दे। इससे प्यारा मैं और जवाब देने लगा, जरा इस जवाब को समझना, तब बेदार होना जरा, मैं तुम्हें एक नुक्ता देने लगा जरा जवाब समझना, तो माशस करो जवाब समझना, एक है ये जहान एक है वो जहान, बात समझ आ रही, एक है ये जहान और एक है यहां भी दिन वहां भी दिन, फर्क क्या है, कल्फ सनत मिम्मा तउदून, कुरान कहता है उस जहान का एक दिन हो तो यहां का 1000 बनता है, नुक्ता समझो, वहां का बोलो ना, तो यहां का 1000 बनता है और अगर यहां का 100 हो तो वहां का कितना बनता है, लाख। और दलील समझ आ रही है, वहां का एक दिन तो यहां के बोलो ना, यहां का 1000 तो वहां का 1 और यहां का 100 तो वहां का बाज़ा यौमिन, नहीं समझे, बाज़ा यौमिन, इधर का 1000 हो उधर का यौम बनता है, इधर का 100 हो उधर का बाज़ा यौमिन बनता है। पूछा उज़ैर कम लबिस्ता, कितना अरसा ठहरे हो, कहा लबिस्तु यौमन औ बाज़ा यौम, यौमन औ बाज़ा यौम औ बमाना बल यौमन, दिन ना दिन का बाद हिस्सा ठहरो, अल्लाह फरमाए नहीं नहीं हमने वहां का नहीं पूछा यहाँ का, हमने पूछा यहाँ का, तूने बताया वहां का, लबिस्ता बेहतर बल लबिस्ता में आता आमिन, उज़ैर यहाँ का 100 है वहां का 1000 है, नहीं समझे, यहाँ का और वहां का, तो गलत जवाब कैसे है, जवाब तो ठीक है, उज़ैर अलैहिस्सलाम भी ठीक फरमाते हैं और ये भी ठीक फरमाते हैं, दोनों में क्या है, कोई फर्क तो नहीं है ना। मुझे कोई बंदा कहता है मौलाना साहब कितना देर ठहरे हो, मैं कहता हूँ मगरब से लेकर 10 बजे तक, कहते हैं नहीं नहीं मैं बखर की बात नहीं कर रहा, मैं शहनाबाद की बात कर रहा, तो मैंने कहा 1.5 घंटा 2 घंटे ऐसे ही कहूंगा ना,
अल्लाह पूछा मैं तो यहाँ की बात कर रहा हूँ, आप वहां का बता रहे, वहां का तो बाज बनता है, उधर यहाँ का सौ बनता है, कितना बनता है, अब क्या उलझन है, कोई खत्म नहीं। ये हमारी राय नहीं है, मुफस्सरीन की है, कि ये ना कहना अपनी तरफ से बात कहता है, हम मुहक्किक नहीं, हम नाकिल हैं। मैं बता ये रहा था, बात देर में आ गई है, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे पर जाओ सलात व सलाम पढ़ो तो खुद सुनते हैं, और यहां से पढ़ो तो फरिश्ते पहुंचा देते हैं। अल्लाह जो यहां से भी ना माने वो कमी वाला है, और जो यहां से भी माने वो इजाफे वाला। हम कमी भी नहीं करते, तवज्जो इजाफा भी नहीं करते। हम कहते हैं नबी की कब्र पे पढ़ा जाए तो सुना दिया जाता है, और दूर से पढ़ा जाए तो फिर बोलो, दूर से पढ़ा जाए तो फिर पहुंचा दिया जाता है। मैंने कहा सिराते मुस्तकीम वाला है, क्यों? मेरी आम सी दलील पे तवज्जो रखना, दलाइल तो बहुत है, मैं आम सी दलील तुझे देने लगा जो तेरे दिमाग में उतरे। मैं कहता हूँ दलील ये है, तवज्जो, दलील ये है, हम देवबंद वाले दरूद को नबी के लिए तोहफा समझते हैं, नबी के लिए हदिया समझते हैं, और हदिये का जाब्ता है, तू बखर में रहता है, तेरा बेटा जद्दे में रहता है, जब वहां से कोई चीज भेजे आने वाले को कहता है हद से वापस जा रहे हो, मेरे अम्बू जान को ये कंबल दे देना, मेरी अम्मी जान को चादर दे देना, वहां से भेजता है, और जब जद्दे से बखर आए तो फिर भेजता नहीं है, अम्मी जान को चादर पेश करता है, अब्बू जान को कंबल पेश करता है। हम कहते हैं दरूद नबी की खिदमत में हदिया है, जब वहां जाए तो या रसूल अल्लाह कह के दरूद पेश करता है, और जब यहाँ पर हो अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मदिन कह के दरूद भेज देता है। अगर करीब जाए तो पेश करता है, और अगर दूर हो तो भेज देता है। हम तो अदब वाले हैं, इसलिए तो हम यहाँ पे या रसूल अल्लाह नहीं कहते, इसलिए हम अदब वाले हैं। एक बंदा कहने लगा मौलवी साहब तुम भी अजीब हो, मैंने कहा जी हाँ, वहां जाए तो या रसूल अल्लाह कहते हैं, अगर यहाँ हो तो नहीं कहते, एक वहां भी नहीं कहता, एक यहाँ से भी कहता है, जो यहाँ से भी कहे वो इजाफे वाला, जो वहां भी ना कहे वो कमी वाला। हम वहां या रसूल अल्लाह कहते हैं और यहाँ से नहीं कहते। मुझे बंदा कहते क्यों, मैंने कहा इसलिए हमारा अकीदा है, हम यहाँ जिंदा, नबी वहां जिंदा। तवज्जो रखना, हम बोलिए ना, हम और नबी, हमारा अकीदा है, हम बिया कब्रों में जिंदा हैं, है या नहीं? जिनका अकीदा वो बोले, हम बिया कब्रों में, और ऊंची आवाज हम बिया कब्रों में, जिनका अकीदा हाथ खड़े करो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो, अंबिया कब्रों में, जो अंबिया को कब्रों में जिंदा न माने, आल सुन्नत वल जमात भी नहीं है, देवबंदी भी नहीं है, नमाज मकरूह तहरीमी है, उसकी तकरीर सुनना गुनाह है। एक बंदा मुझे कहने लगा वो जी हमने ममाती बुलाया था, उसने इख्तलाफी मौजू तो नहीं छेड़ा। मैंने कहा फिर मिर्जा ही आ जाए और इख्तलाफी मौजू ना छेड़े तो बर्दाश्त कर लोगे? बोलो, तुम्हारे स्टेज पे आ जाए राफजी और इख्तलाफी मौजू ना छेड़े तो बर्दाश्त कर लोगे? तो ये ममातियत की रिजाबता कहां से है कि जो उसने इख्तलाफी मौजू नहीं छेड़ा? इख्तलाफी न छेड़े उसकी जात इख्तलाफी है, इख्तलाफी छेड़े तब भी इख्तलाफी है। ये क्या बात हुई? नहीं जी ये मोत दिल है, वो नरम है। तो मैंने कहा भाई मिर्जिया दिन किस्मा कर लो, ये मोत दिल है, ये मुतासिब है, मुतासिब तो बेईमान है, मोत दिल ठीक है, कर लो तकसीम। एक इस पर तुम्हारी सुई क्यों अड़ी है? ये मोत दिल है, ये नरम है, ये जरा उससे बेहतर है, जरा उससे खराब है। ना ना हम तकसीमें नहीं करते, गुमराह गुमराह है। हमने जो गुमराह माना एतदाल की वजह से नहीं, अकीदे की वजह से। मिजाज में तशद्दुद तब भी गुमराह है, मिजाज में एतदाल तब भी गुमराह है। बात ठीक है, हम मिजाज को नहीं देखते, हम अकीदे को देखते हैं। वही मिजाजन मोतदिल होगा ना, अकीदे में मोतदिल तो नहीं है। अकीदे में दोनों कैसे मोतदिल? जरा तवज्जो रखना, एक वहां भी या रसूल अल्लाह बोलो नहीं कहता, और एक जो यहां से कहे वो इजाफे वाला, और जो वहां भी ना कहे वो। मैं दलील देने लगा हूं, तवज्जो रखना, क्यों नहीं? मैंने इसलिए कि हम यहां जिंदा, नबी वहां जिंदा, और अगर दूर से मखलूक में अदब वाला और बड़ा हो उसे दूर से या कह के पुकारना ये खिलाफ अदब है, हम इसलिए नहीं कहते। मैं मिसाल दूंगा, तुझे बात समझ आएगी। आप स्कूल में गए हैं और वहां जाके हेडमास्टर से कहा जी फला उस्ताद जी से मिलने, लड़के को बुलाने के लिए भेजा, कहा जी वो तो चला गया है, क्या बेटा बुला कर लाओ। लड़का दौड़ रहा था, उस्ताद जी आगे जा रहे थे, किसी ने पूछा उस्ताद जी लगता है बच्चा तुम्हें बुलाने के लिए आया है।
मास्टर ने मुड़ के देखा, कहा पुत्र मुझे बुलाया? कहा जी हाँ, तो आवाज दे देता। उसने कहा उस्ताद जी कैसे, आप तो बड़े हैं, नाम गुलाम रसूल है। तो कहते उस्ताद जी आप तो बड़े हैं, भला छोटा शगिर्द उस्ताद को यूं दूर से आवाज दे, ये तो अदब के खिलाफ है। मैंने कहा गुलाम रसूल उस्ताद है, उसको दूर से आवाज देना अगर खिलाफ अदब है तो मेरे पैगम्बर को दूर से बुलाना ये भी तो खिलाफ अदब है। इसलिए देवबंद वाले नबी के अदब की वजह से दूर से या रसूलुल्लाह नहीं कहते, नबी के रोजे पर जाए तो कह देते हैं। मुझे एक बंदा कहने लगा, ओ जी तुम्हारी दलील तो टूट जानी है। मैंने कहा जुरत है तो दलील तोड़ के दिखा, तुम नमाज पढ़ते हो? मैंने कहा एक मर्तबा नहीं, कम से कम पांच मर्तबा तो पढ़ते हैं। अत्तहियात भी बैठते हो? मैंने कहा जी हाँ। तुम अत्तहियात में कहते नहीं हो अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी, दलील समझना। मैंने कहा जी कहते हैं। कहते अगर मैं या रसूल अल्लाह या बकर से कहता हूँ ये खिलाफ अदब है, और जब यहां से तू अय्युहन नबी नमाज में कहता है ये खिलाफ अदब नहीं है? मैंने कहा नहीं नहीं, ये खिलाफ अदब नहीं है। मुझे कहते हैं क्यों नहीं है? मैंने कहा जरा बात समझना, खुदा ने नबी को अर्श पे बुलाया, मेरा मोहम्मद क्या लाया है? कहा तहियातुलिल्लाह है वस्सलावात व तय्यबात, खुदाया जबानी इबादत भी तेरे लिए, मेरी बदनी इबादत भी आपके लिए। अल्लाह मेरी बदनी इबादत भी आपके लिए, अल्लाह मेरी इमाली इबादत भी आपके लिए। अत्तहियातो ये जबानी इबादत, अत्तहियातुलिल्लाह वस्सलावातो ये नबी की बदनी इबादत, आगे फरमाया वत्तय्यिबातो ये नबी की माली इबादत। खुदा ने जवाब दिया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयु व रहमतुल्लाह व बरकातुहु, मैं मौजू पे हूँ वरना मैं इस पे तुझे नुक्ते बयान करता। ये तीन के बदले में तीन क्यों है? अत्तहियात के बदले में सलाम क्यों है? तय्यिबात के बदले में ये क्यों है? सलावात के बदले में रहमतुल्लाह क्यों है? मैं इसमें तुझे नुक्ते पेश करता, लेकिन चले इसको मेराज पे रख ले। नबी पाक से पूछा क्या लाए हो? अत्तहियातुलिल्लाह वस्सलावात व तय्यिबात, जब तीन बातें फरमाई है, अल्लाह ने फरमाया अस्सलाम अलैका अय्युहन नबीयु, फिर नबी मेरी सलामती भी तेरे लिए है। खुदा ने नबी को खिताब किया अय्युहन नबीयु, हुजूर अरश से तशरीफ लाए, नीचे आके नमाज पढ़ी है, तो नबी अत्तहियात में कहते हैं अस्सलाम अलैका अय्युहन नबीयु। बकर के दोस्त दलील समझना, नबी अय्युहन नबीयु कहते हैं, खुदा ने तो अर्श पे अय्युहन नबीयु कह के अपने नबी को खिताब किया था, लेकिन हुजूर जब अय्युहन नबीयु फरमाते हैं, हुजूर तो किसी नबी को खिताब नहीं करते, फिर हुजूर अय्युहन नबीयु क्यों फरमाते हैं? पता ये चला कि जो अर्श पे खुदा ने अय्युहन नबीयु कह के अपने नबी को खिताब किया था, मेरे नबी उस खिताब को नकल कर रहे हैं, खिताब नहीं फरमा रहे। अब मेरी दलील पे तवज्जो देखना, कुरान कहता है या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला कलीला, मेरे पैगंबर उठ जरा तहज्जुद पर। मैं भी कहता हूं या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला कलीला, खुदा कहता है या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदर, नबी उठिए तबलीग की लिए। मैं भी कहता हूं या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदर, खुदा कहता है या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युतनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन्ना, नबी अपनी बीवियों को अपनी बेटियों को ईमान वाली औरतों से कह दो पर्दा करो, ये तो तू भी पढ़ता है। लेकिन फर्क क्या है? दलील समझना, जब रब कहता है या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला कलीला, खुदा नबी को हुक्म देता है, और जब या अय्युहल मुज़म्मिल तू कहता है, तू हुक्म नहीं देता, खुदा के हुक्म को नकल करता है। या अय्युहल मुद्दस्सिर कह के खुदा नबी को हुक्म देता है, तू हुक्म नहीं देता, तू नकल करता है। या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिक कह के खुदा नबी को हुक्म देता है, तू हुक्म नहीं देता, खुदा के हुक्म को नकल करता है। कुल या अय्युहल काफिरूना, खुदा नबी को हुक्म देता है, मैं तो हुक्म नहीं देता, हम उसको नकल करते हैं। अब बात समझना, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयो, खुदा अर्श पे नबी को खिताब करता है। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयो, जब मैं फर्श पे गए तो मैं नबी को खिताब नहीं करता, खुदा के खिताब को नकल करता, और जब तू अजान से पहले या रसूल अल्लाह कहता है तू नबी को खिताब करता है, तो दूर से बड़े को खिताब करना या से बेअदबी है। मैंने खिताब नहीं किया, खुदा के खिताब को नकल किया है, खुद खिताब करना और बात है, खुदा के खिताब को नकल करना और बात। मैंने कहा और दलील है तो वो पेश कर दे, तो देवबंद पे इतराज है तो वो पेश कर दे, हम तेरी दलील का जवाब देंगे, गालियां नहीं देंगे, लड़ेंगे नहीं, हंस हंस के तेरी दलील सुनेंगे और जवाब देंगे। तो मैंने कहा जो यहां से या कहे ये इजाफे वाला, जो वहां से भी ना कहे वो बोलो ना। और नबी के रोजे पर या कहना ये देवबंद ही का शेबा नहीं, नबी के सहाबा का शेबा, इसका शेबा है। तवज्जो रखना रजी अल्लाह अन्हु, कभी यकीन करे मुझे इतना दुख होता है, हम एक दलील को एक मौजू पर बयान करते हैं, उसी दलील को दूसरे मौजू पर हजफ कर जाते हैं, कितना दुख होता है बंदे को, आप सोचे मत।
मैं सिर्फ एक दलील देने लगा हूँ, इस पे तो दलाइल है कि सहाबा नबी की कब्र पे या कैसे कहते। एक वो दलील जो तूने सुनी है, सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु बीमार है, दुनिया से जाने का वक्त आ गया, सिद्दीक ने वसीयत की है, सुना के नहीं? अरे सिद्दीक ने फरमाया जब मैं फौत हो जाऊं, गुसल, कफन, जनाजा, फिर मेरी चारपाई को उठाना, नबी के रोजे के बाहर रख देना, नबी के रोजे के, हम इसको सिद्दीक की फजीलत पे पेश करते हैं, मैं अकीदा हयातुन नबी पे पेश करता हूं। दोनों पे दलील है ना, दोनों पे नहीं? तवज्जो, कब्र के सामने रख देना, फिर हुजूर से पूछना, इजाजत मिले तो दफन करना, ना इजाजत मिले तो दफन न करना। सिद्दीक को इतना एतमाद था कि जिस पैगंबर से मैंने वफा की है मुझे वो नहीं छोड़ेगा। सिद्दीक को एतमाद था ना, मैंने जिंदगी भर वफा की है, आज मुझे छोड़ेगा कैसे? ना ना, हुजूर पहले गए हैं, सिद्दीक बाद में गए हैं, जरा नुक्ता समझना। गार में सिद्दीक पहले गए हैं, नबी बाद में गए हैं। मजार में नबी पहले है, सिद्दीक बाद में है। इसे अरबी में कहते हैं तिलका बतिलका। अरबी में क्या कहते हैं? तिलका बतिलका। उर्दू में क्या कहते हैं? बदला। क्या कहते हैं? जब गार की बारी आई तो सिद्दीक पहले। क्यों? हजूर गारों में सांप होते हैं, कहीं डस न दे मैं जाता हूँ। मजार की बारी आई, सिद्दीक मैं पहले जाता हूँ, क्योंकि इस कब्र में भी सांप होते हैं। तो फिर मैं कहता हूं, अगर गार में मुहाफिज सिद्दीक बना है तो मजार में मुहाफिज रसूल बना। सिद्दीक यहां तूने दिफा किया, वहां मैं करूंगा। यहां हिफाजत तूने की है, वहां मोहम्मद के जिम्मे, नहीं छोड़ा। तो सिद्दीक को एतमाद है ना, मैंने वफा की है तो नबी वफा नहीं करेगा? उन्होंने कहा मुझे कब्र के बाहर रख देना, फिर हुजूर से पूछना। तो देखना सिद्दीक का रिश्ता कितना है। आवाज आए तो फिर ले जाना, तुझे पता चले सिद्दीक का रिश्ता कितना है। सिद्दीक अकबर की चारपाई को रख दिया गया। इमाम फखरुद्दीन राजी तफसीर कबीर में लिखते हैं, कहते हैं लम्मा हुमिलत जनाजत हो इला कब्र बाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाजा रखा गया, नूदिया अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। ये कहने वाले कौन है? बोलना कौन है? ये देवबंद का नहीं, सहाबा का मसला है। इसलिए मैं कहता हूँ खुदा की कसम, जो नबी को कब्र में जिंदा न माने वो सहाबा का मिशन लेके चला कैसे? मेरी समझ से बाला है। सिद्दीक वसीदे करता है, तुझे शक पड़ा हुआ है। मैं पेशावर में था, मुझे एक बंदा कहने लगा मौल साहब कुछ ख्याल करो, कुछ ख्याल करो। मैंने कहा क्या ख्याल करो? कहते इतना अहम मसला है, तुमने कौन सा मसला छेड़ दिया? मैंने कहा फरूई है। मुझे कहते जी हाँ। मैंने कहा तुम ममाती से लिखवा दे नबी का वजूद जन्नत में है, मैं बहस छोड़ देता हूँ। नहीं लिखता। मैंने कहा लिखवा दे, तू लिखवा दे सिद्दीक का जिस्म जन्नत में है, मैं बहस छोड़ देता हूँ। कहता नहीं मानता। मैंने कहा लिखवा दे, जो पैगंबर और सिद्दीक के वजूद को जन्नत में नहीं मानता। कहता नहीं नहीं, रूह जन्नत में है, ये जन्नत में नहीं है। रूह जन्नत में है, ये जन्नत में नहीं है। तेरे इलम में नहीं है। वो स्टेज पे कहता है मैं नबी के जिस्म को रोजा नहीं मानता। खुदा की कसम उठाकर कह रहा हूं, मौलवी है, पंजाब का है और खतीब है, तेरे स्टेज पे आया, मेरे स्टेज पर आया, दिफा के नाम पर आया, तकरीर क्या करता है? कहते हैं नबी का रोजा जन्नत नहीं है। मेरे पास दलील क्या है? कहते हैं बुखारी की रवायत है, हजरत सल्लम मक्का से मदीना आए, नबी ने उस जगह को खरीदा, फिर मस्जिद नबी को खोदा, मस्जिद नबी बनाने के लिए, और वहां से मुशरिक की हड्डी निकली है। अगर ये जन्नत का टुकड़ा होता तो मुशरिक की हड्डी कैसे? मैंने कहा हाँ, जो तूने दलील पढ़ी है इसका जवाब कुरान देता है। मुझे कहते वो कैसे? मैंने कहा आदम का वजूद जन्नत में है, खुदा ने कहा सजदा करो, सब ने सजदा किया, इल्ला इबलीसा नहीं सजदा किया, इनकार किया, बस तकबरा तकबर किया, वकान मिनल काफिरीना, ये काफिर हो गया। मैंने कहा आदम का जिस्म कहाँ था? कहते जन्नत में। इबलीस कहाँ था? कहते जन्नत में। मैंने कहा इनकार किया तो कहाँ था? कहते जन्नत में। मैंने कहा फिर मुशरिक की हड्डी पर इश्काल है, मुझे इस पर इश्काल है। कहते हैं खुदा ने निकाला नहीं है। मैंने कहा हजूर ने निकाला नहीं है। बुखारी में रिवायत है नबेशत इबलीस जन्नत में था, खुदा ने उखरुज कहा, मुशरिक की हड्डी यहां था, पैगंबर ने निकाला, वो भी जन्नत और यह भी जन्नत। इबलीस ने खुदा ने निकाल दिया, इससे मुस्तफा ने निकाल दिया, यह भी जन्नत और वह भी जन्नत। मैंने कहा और हदीस पढ़, बुद्धू किस कौम को बेवकूफ बनाता है? खुदा ने जिंदा रखा, हम इंशाल्लाह डनके की चोट पे अपनी मौत का सौदा नहीं करते, डनके की चोट पे अकीदा बयान करेंगे इंशाल्लाह।
हम एक एक फितरे का ताकुब करेंगे। हमसे ये नहीं होता इसको संभाल ले, इसको जोड़ दे। जो बंद वालों की खुली जंग है और नजरियाती जंग है, जंग है कि नहीं? बोलो ना, है या नहीं? मुझे बात साथ इश्काल करते, मुझे इतना अफसोस होता है ना सुनकर, मुझे ताज्जुब होता है। कल एक साथी मुझे कहने लगा, आज की बात है, दहरादून प्रांत, बहुत प्यारा साथी था, कहते जी आप मुनाजरे क्यों नहीं करते? मैंने कहा तेरी जमात का नाम क्या है? कहते सिपाही साहबा। मैंने कहा बानी का नाम? कहा मौलाना हक नवाज। मैंने कहा कितने मुनाजरे किए? चुप। मैंने कहा मौलाना तोस भी नहीं की? कहते बहुत ज्यादा। तो मैंने कहा उस जमात में चला जाओ, तो मुनाजरीन की जमात है। जवाब नहीं आया। मैंने कहा तुझे नहीं आएगा, मुझसे जवाब सुन। हक नमाज का दिफा मैं करता हूँ, मुझसे सुन। मैं कहता हूँ मुनाजरे बहुत हुए, स्टेज पे नंगा इसने किया। मुनाजरे उकाड़ भी ने किए, स्टेज पे नंगा मैंने किया। मौलाना हक नवाज कहते मैं फतवा नहीं देता, नकल करता हूँ। मैं कहता हूँ फतवा नहीं देता, ममादियत के फतवे में नकल करता हूँ। जो जुर्म मेरा वही उनका था ना, हम एक सफ के मुजरिम है। अगर वो मुजरिम नहीं थे तो मैं भी नहीं हूँ, मैं भी थे तो वो भी हूँ। अल्लाह मुझे क्यामत को उन्हीं के साथ उठा। इससे बढ़कर मैं क्या दुआ मांगू? खरी खरी जंग है, खरी खरी अकीदा हयात पे। मौलाना की तकरीर नहीं है तू कह दे, मौलाना फारूकी के नहीं है कह दे, अलामा हैदरी के नहीं है कह दे, कह दू किसी के नहीं है। मैंने कोई अनोखी लड़ाई शुरू की है? मैं अकाबिर देवबंद का खादिम हूँ और हमने इस जंग को लेकर चलना है इंशाल्लाह। चलना चाहिए कि नहीं? बोलो ना, चलना चाहिए कि नहीं? नूदी अस्सलाम वालेका, किसने कहा? साहबा ने। अस्सलाम वालेका या रसूल अल्लाह, सुन जरा फिर। अस्सलाम वालेका या रसूल अल्लाह, साहबा है हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, पैगम्बर के साहबा। अस्सलाम वालेका या रसूल अल्लाह, इज़ा अबू बकर बिल बाबे, हजूर गुलाम बड़े नाज से दरवाजे पर आया है, कब्र से आवाज आई, अदखिलुल हबीबा इलल हबीब। इस दोस्त को दोस्त तक पहुंचा दो, आगोश में ले लिया है। सदीक आज भी वहां पर है और इंशाल्लाह वहीं से उठेगा। इंशाल्लाह तू जल, इसने वहीं से उठना है। मैं बता ये रहा था, जो यहाँ से न माने वो कमी करता है, और जो वहां से न माने, जो वहां से न माने वो कमी करता है, जो यहां से माने इजाफे करता है। हम कमी जो वहां से माने यहां से न माने, ये सिराते मुस्तकीम वाला। जो वहां से भी इनकार करे इल्हाद वाला, जो यहां से भी माने बिदत वाला, जो यहां से न माने वहां से माने वो सिराते मुस्तकीम वाला। अल्लामा उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह स्कूल में टीचर भी थे, आलिम भी थे। टीचर होना ऐब नहीं था, ऐब नहीं था। मौलाना गुलामुल्लाह साहब अटक में पिंडी में स्कूल टीचर भी थे, मौलवी भी थे। अगर ऐब है तो दोनों का है, नहीं है तो दोनों का नहीं है। और जी तो इन करता है। मैं कहता थोड़ी किताब भी लिखी है सुहाने शेखुल कुरान, मौलाना गुलामुल्लाह खान में लिखा है, तो ये कौन सी तोहीन की बात है? बात समझो, स्कूल टीचर भी थे, आलिम भी थे। क्यों? तनख्वाह वहां से लेते, तकरीरें फ्री करते थे, और तुम्हें क्या चाहिए? बंदा अपनी मजदूरी करके फ्री तकरीरें करे, कोई ऐब होता है? फलाम मोहन दुकान बनाई है, पैसे वहां से लूंगा, तकरीरें फ्रू करूंगा, लो जी दुकान बनाई है। इस वक्त बनाई कि तुर से पैसे ना ले। तो मौलाना काड़ी साहब फरमाने लगे, एक स्कूल मास्टर ने शिकायत लगा दी, एक स्कूल मास्टर ने शिकायत लगा, मैं बात खत्म करता हूँ। शिकायत लगा दी, शिकायत क्या थी? उसने कहा जी भाभी है। हेड मास्टर ने बुला लिया, उसने कहा मौलाना मीन तुम भाभी हो? कहा नहीं, मैं तो सुन्नी हूँ। उसने कहा यह कहता है? फरमाते से पूछो क्या दलील है? कहते दलील ये है, दलील सुनना, कहते दलील ये है कि ये दुरूद नहीं मानता। मौलाना फरमाते मैं मानता भी हूँ, मैं पढ़ता भी हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद। उसने कहा हुन दास भाई अब बताओ। उसने कहा नहीं ये पढ़ता तो है लेकिन बैठ के पढ़ता है, खड़े होकर नहीं पढ़ता। पर मैं झूठ बोलता है, मैं जब आम नमाज पढ़ू अत्तहियात में बैठ के पढ़ता हूँ, जब नमाज जनाजा पढ़ू तो खड़े होकर पढ़ता हूँ। उसने कहा अब बता। उसने कहा नहीं सर जी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद ने पढ़ता है, या रसूल अल्लाह नहीं पढ़ता। पर मैं झूठ बोलता है, जब मैं उकाड़े से पढ़ू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कहता हूँ, जब रोजे पर जाऊँ तो या रसूल अल्लाह कहता हूँ। मैं तो सारे दुरूद मानता हूँ, कब इनकार करता हूँ? उनवान जेन में आ गया। सिराते मुस्तकीम का माना क्या है? जो कमी करे इल्हाद वाला, इजाफा करे बिदात वाला, जो कमी और इजाफा ना करे वो कौन है? बोलो ना कौन है? ईमान से बताओ, बड़ा मुजरिम मुल्हिद या मुब्तदे? बोलो ना। और तुसी किते पीछे पे हो? वो जी वेखो जी असि चंगे पीछे, बरेलियों पीछे लगे, सा मौलवी साहब साढ़े पीछे लग गए। मैंने कहा तू बरेलियों पीछे नहीं, तू आलो सुन्नत के पीछे लगा हुआ था। हमने इस चोर को निकाला, ये चोर है, ये घुसा हुआ है, उनके नाम पर तुम्हारे अकीदे बर्बाद करता है।
मैं इसलिए कहता हूँ मुल्हिद नंबर एक है और मुब्तदे नंबर दो है। मेरे दोस्तों नाराज ना होना, तुम मुझे सुबह गिन करना, सरगोधे खत लिख देना कि पाकिस्तान में इतने देवबंदी थे जो बरेलवी हो गए, मुझे बताना जरा कितने हो गए, तुम्हें मिलेंगे बोलो ना, और कितने देवबंदी अहले हदीस हो गए, मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। इसका माना कि चोर ये है, कितने देवबंदी थे ममाती हो गए, मिलेंगे ना, इसका माना चोर ये है, इस चोर को साफ करो। मैं ये नहीं कहता उनको सीने लगाओ, मैंने तो खुली बात की है, मैं इसलिए कह रहा था उनवान क्या था, सिरात मुस्तकीम, खुलासा जेहन में रख लो। मैं पूरे डेढ़ घंटे के बयान का खुलासा एक ही बात मैंने कहा, तीन बातें, सिरात मुस्तकीम, अलामतें, और उसके बाद क्या मिलेगा, कितना लंबा उनवान है। अब समझे मैं कहता हूँ, मगर एक बात बयान हो, इशा थोड़ा सा मौखर हो। अब इतने बयान के बाद मैं कर सकता हूँ, इतने बयान के बाद आदमी का दिमाग बात को कबूल नहीं करता, दिमाग थक जाता है, जिस्म थकता है, फिर बंदे के असाब साथ छोड़ते हैं, फिर दलायल को जेन कबूल नहीं करता, फिर मजा नहीं आता। और मेरी तकरीर आपने सुनी है, दलायल पर दलायल, दलायल पर दलायल, मैंने आपको नारे से मना किया, नारा लगवाते ही नहीं, मैंने दलायल देने हैं। भाई नारा तो बार बार मैं तब लगाऊं जो मेरे पास कोई दलायल की कमी हो, हम तो बोलते चले जाएंगे, अल्लाह सुनने की तौफीक अता फरमाए। खुलासा क्या है, कमी करे तो इलाहाद, इजाफा करे तो कमी, और इजाफा न करे तो फिर सिरात मुस्तकीम। हम न कमी करते हैं ना इजाफा करते हैं, खुदा को अर्श पे माने तो ये क्या है, इलाहाद, नबी को हर जगह पे माने बोलो ना बिदत, नबी को मासूम न माने इलाहाद, बाद वालों को मासूम माने बिदत, रोजे पर जाकर भी सलाम न माने इलाहाद, और यहाँ से भी माने तो बिदत। मैंने तीन चार बातें अर्ज की हैं, इसी पे वक्त पूरा हो गया, फिर से इंशाल्लाह अल्लाह मुझे और आप सबको मसलक आलो सुन्नत वल जमात पे कार बंद रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।